Welcome to the Red Bull MEO Cricket Invitational on Red Bull Game On. We are your hosts slash commentators slash casters. I'm Suhail Chandok alongside... Ocean Sharma, well, but it's not just two of us. There is one more familiar face. One of our friends is on the field as well to just find out ki wahan ka tapman kya hai, halchal kaisa hai. That is Adar Singh, aka UFO. You know him well by that name as well. You know, but guys, it's not just Ocean. It's not just Adarsh. We've got some of the biggest, some of the baddest names from the esports world, and we've got gaming meeting cricket. Ocean cannot wait for that to unfold. And not just that, we've got some of the top players from this November's incredible WCC National Finals of the Red Bull MEO. Ocean, you're here. Adarsh is here. I'm here. Who else is here, man? Let's meet the team, shall we? Definitely. If you're talking about teams, you know, if teams ki baat kare jahan par, we have red team, which is headed by Ankit Pant. I mean, aap log unko Venom ke naam se zyada achche tarike se jante hain. And blue team, headed by Ujjwal Chaurasia, jinko ki har koi janta hai, techno gamers ke naam se. And red team ki agar hum log baat kare, just like the name that they have red, they are hot and deadly right now. And they have Jonathan, K18, Ghatak, Raka Zone, Zaya, Gunshot and Sai Kumar, and but competition to unke against bhi hai. Oh, it's going to be good to watch these guys, the red team. But when you talk about the blue team on the other side of things, you've got Rachidru, you've got LOLs Gaming. We'll get you that team up in just a second as well. Because when you look at the red team, they come in and they think they're hot favorites, Ocean. But I'll tell you what, these guys know where it's at. It is Techno Gamers, the leader of the pack. T-Bone, Shakshi, Ujjwal, you've got Fatu, you've got Gamer Fleet. This is going to be awesome to watch. Rachidru as well amongst the pack. You've also got LOLs Gaming. I mean, these two sides are going to be awesome to watch. There's only one thing left to do, yeah? Yeah. Will you do it? All right, I'll definitely do it. I mean, it's very basic though. I mean, batane ki zarurat nahi hai. Everyone that, you know, is has seen the game of cricket or jo bhi esports ko janta hai, har koi pro hai. But still, let's go on. You got this, na? I definitely got this. Let's talk about the rules for today's game. Again, once again, bahut basic si cheez rehti hai rules batana. But still, aap logon ke liye ek bar fir se bata dete hain. Bahut basic si hai. To begin with, each team is made up of 8 players out here. The bowler must bowl 6 legal deliveries to constitute an over, jo ki rehte rehta hai. 10 overs ka ye jo game hai hamara, wo rehne wala hai, wo hum khelne wale hai overall is tarike se. Yahan par is game mein 2 umpires rahenge. And you guys know it, you know, umpires decision is the last decision, jo ki gully cricket se chalta aa raha hai rule hamare samne. Ye rule aaj bhi rahega, hamesha rehne wala hai. No reviews are taken except for the basic one, that is run out ke related, jo ki rehte hain. Aur agar batters ki baat kare, unke liye out hone ke tarike kya hai. Bahut basic sa. अगर वो बोल्ड आउट हो जाते हैं तो वो देखने को मिलता है. उसके अलावा रन आउट हो जाते हैं तो वो आउट करार दिए जाएंगे. कैच आउट वंस अगेन, स्टंप आउट अगेन, विकेट कीपर्स हैं तो ऑब्वियसली स्टंप इट जस्ट कम्स डाउन इन द बेसिक थिंग. खुद से वो अगर अपना बैट विकेट पे मारते हैं, विच इज हिट विकेट, तो भी वो आउट माने जाएंगे. बॉल को हाथ लगाया, हैंड द बॉल, अगेन आउट. उसके बाद अगर बात करी जाए टाइम आउट के ऊपर भी वो आउट दिए जा सकते हैं. हिट द बॉल ट्वाइस अनदर टाइम दे विल बी ग्रांटेड आउट फॉर देमसेल्व्स. ऑब्स्ट्रक्शन, यू नो, अगेन उस चीज के ऊपर भी आउट यहां पर बैटर्स को करार दिया जा सकता है. बाकी रूल्स की अगर बात करी जाए तो देखिए, स्कोर्स आर देन कम्युलेटिव. आपको पता है ओवरऑल स्कोर आता है एट द एंड ऑफ 10 ओवर्स. जिस टीम के पास ज्यादा स्कोर है, जिसने चेस किया, अगर चेस करने में उनका स्कोर ज्यादा हुआ तो वो वहां पर जीत जाएंगे. बेसिक क्रिकेट रूल, स्टैंडर्ड क्रिकेट रूल्स डू अप्लाई. द फील्डिंग टीम मस्ट हैव वन डेजिग्नेटेड विकेट कीपर हु इज द ओनली पर्सन अलाउड टू वेयर पैड्स एंड ग्लव्स ऑन द फील्ड. द विकेट कीपर स्टैंड्स बिहाइंड द ऑपोजिट साइड ऑफ द बोलर साइड, जो कि बहुत ज्यादा बेसिक सी चीज रहती है. बॉलिंग रूल्स की अगर बात करी जाए इस पूरे सिनेरियो में, एक रन वाइड बॉल का देखने को मिलेगा, एक रन नो बॉल का देखने को मिलेगा, और उसके साथ साथ फ्री हिट का रूल अप्लाई करता है कि पहले वाली जो नो बॉल है वो काउंट नहीं होगी, एंड देन वी गो फॉर द फ्री हिट, और उसके बाद की बॉल काउंट करी जाएगी. द गेम विल बी प्लेड एज अ थ्रो बॉल गेम एंड नॉट अंडर आर्म और राउंड आर्म. यू गाइस नो राइट, बहुत ज्यादा बेसिक सी चीजें रहती हैं और इन्हीं रूल्स के अराउंड ये पूरा गेम कंस्टिट्यूट करता है. लेकिन मैंने तो यहाँ पर रूल्स की बातें करी हैं, मैंने यहाँ पर थोड़ी सी सीरियस कॉन्वर्जेशंस करी हैं, बट आई बिलीव और भी कॉन्वर्जेशंस ऑन द फील्ड चलने ही वाली हैं. एंड इफ यू टॉकिंग अबाउट द कॉन्वर्जेशंस ऑन द फील्ड, मेरे बहुत अच्छे मित्र सुहेल, वो अभी भी फील्ड के ऊपर हैं. सो ब्रदर, टेक इट अवे. ओशन, थैंक्स मैन. आई हैव गॉट द टू मैन हु कैन मेक पीपल स्माइल और टर्न दैट स्माइल अपसाइड डाउन. द टू अंपायर्स अजय एंड सुजीत विद अस. जेंटलमैन, गुड लक, ऑल द बेस्ट. Make some good decisions. LBW मत देना, ठीक है? Bounce बहुत ज़्यादा है इस पिच में. And guys, if you're wondering why I got all these different tools in my hand, we've got this green deck. We've brought it in from Australia. We've flown it in right here. This is going to be a bouncy track. And when you take a look at the amount of bounce here, it's going to seem, it's going to... Bouncy.
Maybe not. But it's hot. It's heavy. And let's just check with the key as well how hard this pitch is. Actually, it's not very hard. The key is going in as well. Hey, hang on. Come back. We've got a shoe on there as well. It could be a shiny pitch. It's smooth. It's flat. And it's as smooth as a baby's bottom. So actually, you know what? This is a pitch to bat on. I think if I won the toss here, I would choose to bat first. I'm going to put a few smiles on people's faces. There's a lot to talk about. But first up, the toss. What happened at the toss? We haven't done things traditionally at Red Bull. We never do, guys. So for the toss, we've got a super over WCC style. Check this out. All right. यहीं पर हम देखते हैं हमारा सुपर ओवर जो कि एक ओवर का रहता है काफी स्टैंडर्ड उसमें टॉस किया गया था पिंग बढ़िया आ रही है ये मुझे ईस्पोर्ट्स और स्पोर्ट्स का मिलावट दिखाती है जहां पर आप क्रिकेट भी खेल रहे हो और आप अपनी पिंग भी देख रहे हैं सबसे पहले बैटिंग का ऑर्डर लिया गया उज्ज्वल और अनूप के द्वारा सबसे पहले ये लोग मैदान पर उतरते हुए अनूप राइट हैंडेड बैट्समैन उज्ज्वल राइट हैंडेड बैट्समैन देखते हैं ये गेंद किस तरीके से आती है अगर यहीं पर बात करी जाए लॉन्ग ऑन के पीछे एक खिलाड़ी को खड़ाया गया है साई कुमार की तरफ से बॉलिंग कराई गई थी लेकिन उज्ज्वल की तरफ से एक बेहतरीन कोशिश थी लेकिन साथ के साथ पहली गेंद पर जो आउट किया गया वो दर्शाता है कि दोनों के दोनों हमारे WCC के खिलाड़ी तैयार जरूर हैं कोई भी चुनौती आ जाए कोई भी अड़चन आ जाए और यहीं पर उज्ज्वल को हुई थी मुश्किलें खैर इसके बाद की अगर बात करी जाए ये एक बहुत बेहतरीन गेंद थी लेकिन इसको हवा में उछाल करके करार देने की कोशिश थी बाउंड्री के पार यहीं पर रन बनते हुए उज्ज्वल की तरफ से थोड़ी सी खुशी मैं बोलूंगा वो जाहिर कर सकते थे 6 रन एक ओवर में बनाने हैं और अगर वो बना लिए तो टीम रेड के पास मौका बन सकता है इस समय देखना ये होगा कि ये चेस सही तरीके से हो सकता है या नहीं साई कुमार कोशिश अच्छी भाग कर रन लिए जा सकते हैं और रन लेंगे भी अपने लिए लेकिन आउट यहां पर करार दिया जाएगा नहीं बिल्कुल नहीं ऑलराइट एक और गेंद आराम से खेला गया इस गेंद के ऊपर भी एक सिंगल लिया जरूर गया था इस बार आउट डेफिनेटली करार दिया जाएगा ये रन आउट किया गया अब देखना यह है कि इसके आगे किस तरीके से खेला जाता है बातचीत इस समय टीम रेड के हिस्से में मुझे लगता है थोड़ा सा आगे ये जा सकते हैं बॉलिंग की अगर बात करी जाए उज्ज्वल के माथे पर थोड़ी सी शिकन हो सकती है दिक्कतें हैं काफी ज्यादा दिक्कतें हैं लेकिन इस समय जो अच्छी चीजें हैं वो सारी की सारी सिर्फ पिच पर देखने को मिलने वाली हैं सो मेरे दोस्त वहां पर मेरे एक दूसरे दोस्त के साथ है ये है एक प्रॉपर एमलगेमेशन ऑफ स्पोर्ट्स एंड ई स्पोर्ट्स सुहेल ओवर टू यू Thanks, man. It's going to be fun to chat with the two captains. We just saw the toss in the most non-traditional fashion. Ankit, you guys lost the toss, but you're smiling, man. Are you happy with batting first? Yes, absolutely. I'm very happy with batting because I knew if they went to bat, then I think 60-70 was the maximum they could get. So now we'll put up a good total so that the audience can enjoy and you know everyone in the stadium can enjoy. Someone's decided to join you as well. We'll get the mics jumped in. Come on, guys. Let's grab our mics as well. Techno? You went missing here for a while. We thought you didn't want to come out and chase first. Guys, let's grab the mics as well. Come on. We can hear these boys then. Aapne kya choose kiya toss ke baad? Hum toss jeete the, but maine bowling choose kari kyunki mereko aisa lag raha hai apni team mein bowler powerful hai aur hum starting mein agar in pe dabav dal denge. Virat Kohli jaisa na? Same. Yeah. Yeah, chasing. So starting mein humne mera plan ye hai ki hum log 8 ke run rate pe rok ke rakhe taki max score 80 tak jaye aur hum log 10 pe lapetenge. 80 tak jaye. Is that good enough for you? What do you think? 80 बस आपका बता रहा हूँ बस आपको पता है रियलिटी क्या है आप अंदर से डरे हुए हो आपको थोड़ा खौफ महसूस हो रहा है आप देख रहे हो ना मेरा डगआउट वहाँ पे वो कोई ध्यान भी नहीं दे रहा है आप लोगों के डगआउट पे क्योंकि उनको पता है वो कम से कम 100-150 के ऊपर मारने वाले अच्छा देखते हैं यार वो तो अभी क्या अभी देखते हैं अपनी टीम भी उधर देख रहे हो उनको मतलब ही नहीं है भाई वो देखो उधर देखो रो रहे दिख रहे कोई रो रहा है भाई देखो आपको इग्नोर कर दिया मैं बताता हूँ गाइस क्या करना है इनका सुन लिया खत्म ये दो क्या खत्म तो उज्ज्वल बता यू गाइस हैव बीन प्रैक्टिसिंग फॉर अ लॉन्ग टाइम सो फार टुडे पिच कैसा है कंडीशंस कैसा है मूड कैसा है पिच जो है ना इस पे बॉल घूम नहीं रहा है भाई समझ नहीं आ रहा है बॉल
बॉल घूमना घूमता और खुद से नहीं है, घुमाना पड़ता है. हमारा बॉल बराबर घूम रहा है, कुछ ना घूम रहा है, ऐसी एक्टिंग तो, वो भी दिखेगा. तो वेनम, यू गाइस आर बैटिंग फर्स्ट, व्हाट डू यू थिंक इज अ गुड स्कोर गिवन द कंडीशंस, गिवन द शॉर्ट बाउंड्रीज ऑन दिस साइड वेयर यू जस्ट हैव टू रन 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 फॉर योर लाइफ, और लंबा बाउंड्रीज उधर तो है 4 and 6, तो पास स्कोर क्या है? आई थिंक 120 प्लस हमारे लिए एटलीस्ट. 120 प्लस चेज कर सकते हैं? यस ऑब्वियसली. या कॉन्फिडेंट है ना? Full. So guys, who's going to be smiling by the end of it? Me, obviously. Let's find out. No one wants it, yeah. No one wants it. No one wants it. Chalo, I'm winning. Screw this. Bye, guys. Well done. Good stuff. Ocean, throwing it back to you. Well, thanks a lot, man. काफ़ी ज़्यादा you know मज़ेदार conversations उस field के ऊपर चल रही थी, लेकिन अभी के लिए you know हम लोग भी अपने कुछ दोस्तों से मित्रों से बात करने वाले हैं. हमारे काफ़ी ज़्यादा अजीज़ प्यारे से दोस्त मुझे लगता है आप स्टेज पर आने ज़रूर वाले हैं. सो आई जस्ट नो वेलकम बोथ द साइड्स. हमने कप्तानों से बात करी है, अब प्लेयर्स से बात करते हैं कि उनके माइंड में क्या चल रहा है. सो फ्रॉम टीम ब्लू वी हैव साक्षी कमिंग अप हियर, एंड फ्रॉम टीम रेड आई बिलीव वी हैव हरनेत, गनशॉट के नाम से काफ़ी ज़्यादा जाने जाते हैं. आप लोग आ जाइए, थोड़ा सा पास आ जाइए. मेरे को ये बताइए पहली चीज़ तो, कॉन्ग्रेचुलेशंस यू नो आपकी टीम बैटिंग कर रही है, कॉन्ग्रेचुलेशंस आपकी टीम बॉलिंग कर रही है, बट अभी के लिए थॉट प्रोसेस क्या आपका? थॉट प्रोसेस ये है कि हमें रन सबसे रन बनाने हैं और आउट नहीं होना है. रन बनाने और आउट नहीं होना है. एंड वी टॉक अबाउट यू, लाइक व्हाट्स योर थॉट प्रोसेस कि इनको कितने पर, ये ऑलरेडी ही इज रेडी, लाइक आपका व्हाट इज द थॉट प्रोसेस ऑन योर माइंड? हमारे कैप्टन ने पहले बॉलिंग चूज किया जी, ये सोच के कि हम लोग पहले एनालाइज करेंगे इनमें बैटिंग कौन अच्छी बैटिंग, डेफिनेटली स्कोर्स वगैरह किसकी क्या मूवमेंट्स है जी, और फिर उसके हिसाब से हम हमारी बैटिंग करेंगे बाद में, और फिर वी विल ट्राई टू लाइक मेक यूज ऑफ ऑल द फैक्टर्स वी स्टडीड व्हेन दे बैटेड. यू नो 120 के स्कोर की बात अंकित कर रहे थे, आप कितना सहमत हैं विद द प्रेडिक्शन ऑफ योर ओन कैप्टन? आई थिंक इट्स रियली हार्ड बट वी शुड बी एबल टू गेट देयर इफ वी प्ले प्रॉपर्ली. आप अपने अपने कैप्टन की प्रेडिक्शन को ही हार्ड बोल रहे हैं? यस. एंड व्हाट डू यू थिंक, 120 विल बी अ गुड स्कोर और लाइक आर यू एक्सपेक्टिंग मोर फ्रॉम योर ओपोनेंट्स और लेस, लाइक व्हाट डू यू थिंक? आई थिंक ये लोग कर सकते हैं. 120 इज लाइक नॉट दैट big of a deal for like red, looking at all the players and analyzing everybody, मेरे को लगता है हो सकता है, possible है, but नहीं हो तो अच्छा है, मतलब मत करना अगर नहीं हुआ तो. You know, excluding you, because I believe you are a brilliant player, excluding you, I believe in you, you are a brilliant player. एक ऐसा player जो आपको लगता है आपकी team से stand out करेगा? Ketan, K18, because he's been playing and he plays like, he does all the roles, he's a all-rounder but he's a wicket-keeper too. Yeah. So it's actually good that we have K18 in our team, and I'm thinking he might bat really well. That definitely. And aapki team se agar main poochu koi ek aisa player jo aapko lagta hai stand out kar sakta hai? Meko honestly zero idea hai mere team mein kaun kaise khelta hai, but Ujjwal ji meko lag raha hai acha khelta hai, full band band. Ujjwal abhi teen baar out hue practice mein, by the way bata dun ji. और मैं पाटू से बात कर रही थी, उसने बोला वो 6 साल से खेल रहा है कुछ, तो उसने खेला मैंने क्या? वो 6 साल से क्या खेल रहे हैं पाटू? 6 साल से क्रिकेट खेल रहे हैं ऐसे उन्होंने मुझे बोला, तो मेरे होप्स एकदम मतलब नेक्स्ट लेवल बढ़ गए. देखिए जितना आपके होप्स ऊपर गए ना उतना जल्दी नीचे ना गिर जाए, मैं बस इस चीज. पाटू वाज टॉकिंग अबाउट क्रिकेट 07 इन पीसी. पाटू क्या यार, बट स्टिल यू नो लुकिंग फॉरवर्ड टू एनी मैसेज यू वांट टू गिव टू योर ओपोनेंट टीम राइट नाउ? जस्ट प्ले वेल, हैव फन एंड लेट्स सी हू विंस. All right. Any message you want to give to them? My message would be that can you all meet me backstage for some match fixing? Just kidding. I want all of you all to have fun too. And overall, it's a game. We are here to have fun. Whoever wins or whoever loses, so let's kill it. Definitely. Let's kill it. But with that, you know, yeah, that is a good handshake. जो कि यहाँ पर किया गया. Let's just you know hope ये मर्यादा जो है game की बनी रहे. With that, I would just you know let you guys take your leave. But now we have the next players as well coming up from both the sides. I believe we have Lols from Team Blue and we have Zaya from Team Red. Just you know coming up on the stage right now. अब इनसे भी जानना है इनके according तापमान कैसा है. Already गर्माहट definitely you know यहाँ पर feel हो रही है. टेम्परेचर की नहीं इस पूरे एरिया की, बट हाय, हाउ यू गाइस फीलिंग टुडे? वेरी एक्साइटेड, पहली बार खेल रही हूँ मैं ऐसे क्रिकेट. सो आपने सबसे पहले क्रिकेट कब खेला था? क्रिकेट तो ऐसे गली में ज्यादा खेला है, तो लाइक फर्स्ट टाइम ऐसा ट्रफ वगैरह में खेल रहे, तो है एक्साइटेड तो उतना ही है जी. बिल्कुल. वंस अगेन यू नो, अब जैसे मैंने पूछा था अभी हरनीत से, मैंने पूछा कि आपकी टीम में से कौन सा प्लेयर स्टैंड आउट कर सकता है, आपको क्या लगता है ओपोनेंट टीम में से आपको कौन ज़्यादा टक्कर दे सकता है, कौन चुनौती दे सकता है? एक तो मुझे उज्जवल लग रहा है, आई थिंक प्रैक्टिस के टाइम पे भी वो मैंने उसको देखा, ही वाज प्लेइंग वेल. फाटू भी अच्छा खेल रहा था. ओके, बाकियों को मैंने अब तक देखा नहीं है सो मैं जज नहीं कर पाऊंगी, बट वो दोनों मेरे को अच्छे लग रहे हैं अभी.
और आपके अकॉर्डिंग उस टीम में आपको क्या लगता है कौन ज्यादा अच्छे टक्कर देने वाले? K18 घातक भाई जोनाथन, मेरे को ये तीनों का पता है कैसा खेलते हैं, तो धोने वाले तो है बट हम भी कम नहीं है, थोड़ा ट्राई हार्ड करेंगे एंड बाकी अपना मेन फोकस तो वही है कि फन करना है, मस्तीबाजी करनी है. यू नो आपका चेज है, एग्जैक्टली आपका चेज है, सो आई वांट टू नो कि लाइक आप कितने स्कोर तक रोकना चाहते हो. अंकित ने बोला 120 बनाएंगे, वो रिस्पेक्टेबल लगता है. हमारा तो ऐसा ही एम है कि लाइक जितना जल्दी हो सके उतना ऑल आउट करने की ट्राई करें, लाइक 10 ओवर्स तक मैच नहीं खींचना, वैसा तो हमारा फोकस है, बाकी देखते हैं कि क्या होता है. डेफिनेटली. एंड यू थिंक 120 अगेन इज अ रिस्पेक्टेबल स्कोर या फिर उसके ऊपर जाना है या फिर आपको लगता है उसके कम बनेगा, थोड़ा आसपास बनेगा? व्हाट डू यू थिंक? अभी वहां पे जो डिस्कशंस चल रही है उसके अकॉर्डिंग तो आई थिंक 120 से ज्यादा भी हो सकता है. फुल बॉडी यूज़ करना है यहाँ पे, पीसी में कैसे सिर्फ हाथ दिमाग यूज़ करो, यहाँ पे इट्स वेरी डिफरेंट फॉर मी स्पेशली बिकॉज आई एम नॉट रियली इनटू अ लॉट ऑफ फिजिकल स्पोर्ट्स, तो इट्स अ गुड एक्सपीरियंस, पहला एक्सपीरियंस होगा, इट विल बी फन. एंड यू नो कॉन्करर तो वहाँ पर आप बन लिए, अब यहाँ पर व्हाट डू यू थिंक कैसा होने वाला? वहाँ पे ऐसा होता था कि पूरा दिन ग्राइंड करते थे, यहाँ पे अभी हम आए हैं 3 साल बाद हाथ पर बैट पकड़ा है तो देखते हैं यार कैसा होता है. लाइक मेरा तो मेन फोकस है जितना हो सके उतना बैट पे कनेक्ट करना है, बाकी 6-4 तो खुद लग जाएंगे. डेफिनेटली. वेल देखेंगे कि यू नो अब यहाँ पर रहने क्या वाला, आई एम प्रीटी श्योर यू नो यू गाइस आर पम्प्ड अप, सो यू नो यू गाइस कैन जस्ट डू अ हैंडशेक, दैट ऑब्वियसली मैटर्स यहाँ पर. एंड आई होप कि ये चीज़ें चलती जरूर हैं, लेकिन अभी के लिए जो पिच का तापमान है और उसके बाहर की चीज़ों का तापमान है वो जानने के लिए मेरे बहुत ज़्यादा अच्छे दोस्त ज़रूर हैं पिच के थोड़ा सा पीछे. अब देखना यह है कि वो किस तरीके से अपने आदर्शों का पालन कर रहे हैं. तो यूफो मेरे भाई आदर्श, ओवर टू यू. सो ओके, सो थैंक यू सो मच ओशन. एंड अभी हम लोग जुड़े हैं दर्शकों के साथ एंड आई हैव कॉल्ड आउट 2 पीपल, देखते हैं उन लोगों का क्या प्रिडिक्शन वगैरह है. सो हैव द माइक, आपका नाम बताओ. हीरगढ़ा. ओके, सो हु डू यू थिंक इज गोना विन? एक साइड आपकी टीम ब्लू है, एक साइड टीम रेड है एंड बहुत सारे जाने माने क्रिएटर्स हैं, आपका फेवरेट कौन है इनमें से? माय फेवरेट इज K18 एंड जॉनी जोनाथन. जोनाथन का आपने देखा अभी वार्म अप कर रहे थे, वो तो बहुत एकदम धुआंधार शॉट्स लगा रहे थे. यस, ही इज अ गुड प्लेयर एंड ही माइट मेक द सो यू आर प्रीटी श्योर कि वो लोग ही जीतने वाले हैं? ओके. एंड सो आपको क्या लगता है who do you think is gonna make the victory today? कौन? I guess red team ही जीतेगा, पर competition blue team भी है. So you think with T-Bone and Fatu in that roster, बहुत competitive होने वाला है for a team like team red जहाँ पे राका, K18, जोनाथन है. हाँ. बाप बेटा जीता देंगे. क्या बोल रहे? बाप बेटा जीता देंगे मैच को. Okay. So I wanna ask you a few questions. आपको क्या लगता है कि इन सारे प्लेयर्स में से, खैर अभी तक तो हम लोगों ने किसी को खेलते हुए देखा नहीं है, बट हु डू यू थिंक कि इंडिया टीम में कौन खेल सकता है आउट ऑफ ऑल ऑफ दिस? डेफिनेटली K18 बिकॉज हिज फ्रेंड इज यश दुल. ओके, आई एम हिज बिग फैन. ओके, दैट इज नाइस. पूरा होमवर्क करके आए हैं. एंड क्या लगता है कि बॉलिंग में सबसे ज्यादा विकेट कौन लेने वाला है फ्रॉम टीम रेड, आपका फेवरेट टीम? घातक. घातक भाई क्यों? मतलब हैव द माइक. क्यों? लाइक व्हाई डू यू थिंक घातक भाई? क्योंकि वो एकदम ऐसा बट्टा बॉल डाल रहे थे इसलिए? एकदम. नो बट इट्स अमेजिंग. बट आई वांट आस्क यू वन मोर क्वेश्चन. सबकी जोड़ियों को तो आपने देखा है, पेयर गेम खेलते हो, सबको देखा है. yes. किसकी पार्टनरशिप सबसे ज्यादा चलने वाली? लाइक हु इज गोना स्टे ऑन द पिच, नहीं जाने वाला एंड एवरीथिंग? डेफिनेटली K18 एंड जॉनी, बोथ आर बेस्ट बैट्समैन. ओके, दैट इज नाइट. सो अभी देखते हैं कि इनके प्रिडिक्शन सही होते हैं कि नहीं. एंड इसके बाद अभी हम लोग चलते हैं ओशन जी के पास. ओशन जी प्लीज टेक ऑन एंड लेट्स कंटिन्यू द शो. लव इट. थैंक्स थैंक्स मैन, थैंक्स अ लॉट आदर्श. ऑसम स्टफ. This is going to be a big day, Ocean. Definitely. A lot of guys saying the red team are the favorites. Lekin blue team mein ye to quiet conference jo hai na. It's good to see, man. I mean, they're just having a blast. I think you look at the blue team guys in there and they're having an absolute blast.
For me, this is the crossover, right? Cricket and gaming crossover. Yeah, definitely. I didn't think we'd get that right here. And who else but Red Bull to make it happen? Exactly. Red Bull making it all happen. You know, Sky Sports ke saath milkar ke inka jo ye pura ka pura MEO season 5 ka. And if you just talk about it, jaise ki aapne bola ki blue team, I believe wo hai Silent Hunters. Never tell your opponent the next move. SBD, Silent but Deadly. Oh yes, SBD. I like it. You know what? They are that. 3-4 din mein actually main IPL auction host kar raha hun. I'm going to keep my eyes out for a few players here. Might as well recommend the teams, na? अरे gamers, अरे हम खेलेंगे अपन लोग बाद में भी बात करेंगे यहाँ पर भी आप देखोगे बहुत ज़्यादा अलग तरीके से खेल ऐसा ना जिसपे हमने एक्सपेक्टेशन रखे वही खराब खेल गया तो और दिक्कत होगी सो आप खुद गेम प्ले जज करना देन हम लोग बैठेंगे एंड देन इस अगले आईपीएल में तुम्हें यहीं से लोग देखने वाले हैं मानो अपनी बात स्काउट्स तो इधर ही आएंगे फिर एग्जैक्टली वी डेफिनेटली गोना गो ओवर इट लेट्स जस्ट चैट अबाउट द टीम्स प्रेप राइट आई मीन वी हैव बीन हियर अ फ्यू आवर्स नाउ वी हैव बीन वाचिंग अ लॉट ऑफ गाइस बैटिंग वी हैव बीन एंजॉयिंग सम बैटिंग प्रैक्टिस डेफिनेटली बट हु टू यू इज लुकिंग लाइक द स्टार ऑफ द शो आई मीन KT to me looks good. Exactly. Ketan is the one. Dekho, Ketan aisa like ladka raha hai. Vlogs karne se pehle, gaming banne se pehle, he was going for the you know cricket side as well. Wahin se lekar ke abhi tak. But if we're talking about him only, let's talk about his team, batting side. Team Red hi to hai hamari batting side. Aur wahin par agar baat kare jaye, Wenham, all-rounder, obviously. Ketan, dedicated wicket keeper hai. Raka ki baat kare, batter obviously, you know, coming down. Sai Kumar, WCC se aaya, so he knows what the stuff is. And maine unse baat bhi kari, he was saying, ki, you know, main sambhal lunga, dekhte hain. Jonathan ki baat kare, again, all-rounder, people want to see him bat. You know, I was watching Jonathan earlier, he was smashing some balls straight down the ground. Nahin karwa raha tha wo ball, I think Zaya could be the secret weapon. I was helping her bowl a little bit on the sidelines and just chuck the ball down. She's been working on her bowling on the side, guys. So I think there's one wicket in for Zaya. This is my prediction. One wicket. She's going to pick up a wicket somewhere. I believe, dekha, agar aisa hota na, it would be like really good fun. Meko dekhna hoga out kaun hota hai, right? That's one of the things. And on the other side, we were just, you know, looking the glimpses of Team Blue as well. Yeah. Jo ki is samay bowling karne wale hain. Unki strategies ban rahi hai. Far too, I don't know. Nahin, wo strategy nahin bana rahe. Sab has rahe, definitely strategy nahin ban rahi hai. That's a better strategy, yaar. Whatever happens, you might as well enjoy it. Easy, kyunki idhar to sides mein, there's no boundaries. So bhago. Don't worry. That's all you have to do. I think that's the only strategy you have on the sidelines. Aapne bachpan se cricket khela, right? Of course. Main janna chahta hun, was there any weird rule jo ki aapko bahut pasand aaya? Kisi ke ghar mein ball gayi jisne mari wo out, aisa kuch hota tha? Mere ghar mein tha. I had a coconut tree and a mango tree idhar. Uske beech mein jo gap tha na, wo wicket hai. Haan, nahi, wo to boundary tha. Perfect gap tha. Aur udhar fielder nahi rakh sakta tha. So that to me, and because of that na, over time my cover drive through mid off became better. To aise hi na, agar ek gap hai na, wo jo Red Bull canopy hai dugout mein, if they can aim for that, I'll try and give a few batsmen extra runs yaar. Agar wo Red Bull ke branding pe hi dal deta. लेकिन हमारे हाथ में होगा बस वही बात रह जाती है बट आई बिलीव वी आर डेफिनेटली रेडी फॉर द गेम राइट फॉर अ काउंटडाउन ओह डेफिनेटली वी गेट एवरीवन इन्वॉल्व ऑलराइट गाइस विद 10 यस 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 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 लेट द गेम्स बिगिन इट्स गेम ऑन दिस इज गोना बी फन इट्स गोना बी द रेड टीम गाइस To bat first. Remember, the blue team won the toss and put the red team into bat. Just wonder whether that strategy is going to backfire in any way. How much they're going to love batting first. Overall, I just think. हमारे भी साइड से फील्डर्स जा रहे हैं. Temperature is cool down. They're loving it out there. It's just going to be a fun day, yaar. I mean, this is not serious cricket, but they're competitive. All these guys, whether they're gaming, whether they're playing football, whether they're playing cricket, these are really competitive guys. And I know all of them want to win today. They definitely. इन सबको पता है कि यहाँ पर ये जीतना no doubt it is fun, but this fun means a lot if you win because you are showcasing what you're made of. और इस समय अगर बात करी जाए, see our batters just now coming up on the field. राका को मैं देख सकता हूँ, तैयार जरूर है और उनके साथ आते हुए Jonathan. Oh, Jonathan, just, exactly. Let's just see what happens. But before we just begin with all these things, आपको ये पता है memories बन रहे, moments बन रही हैं. We'll go on to the photo sessions for now because these are the memories that are to be cherished, definitely. I think they will line up for a picture, guys. Yes. Just going to get the teams to line up for a picture before we get going. Our two batsmen out there, Raka. अगर वहां से फोटो ले रहे हो तो हम भी पीछे ऐसे पोज बनाते आएंगे देखो if that's a thing like just saying see, we'll see what I love about the entire gaming community now when no one's gaming Their phones are out and there's either something or the other. There's either a vlog happening, there's a reel happening, there's something else happening, there's casting happening. Look at him. Look at Ketan. Send us Ketan. Ketan, what's up?
Love it. We've got some great moves from Ketan mid-pitch. You don't see that. It's part of our pitch inspection. Oh, getting definitely. Him in there. Let's just remind you of the red team. We got Venom, the captain. We got K18, Ketan, obviously in the mix. Raka Zone, Sai Kumar from Hyderabad. Jonathan, Zaya, Ghatak, and Gunshot. That looks like a slick team, man. Oh, trust me. Red team is deadly, but just like you said, you know, the blue team is silent, but yes, deadly as well. Underdogs. I love a good underdog story. Oh, definitely. I mean, Ujjwal ki baat kari jaye, do Ujjwal hai is team mein. Matlab, double dhamaka. Wahin par T-Bone ki baat kari jaye, he knows how to just, you know, go with that aggression. Shakshi is there. Lols, I mean, jab game khatam hoga, definitely their opponent might just not be saying lols. Rachitru ki baat kare, he knows his game. Gamer Fleet and Fartu, expectations definitely hai. Everyone saying, you know, Fartu has been playing since a long time. Ab dekhna ye hai ki yahan par, when it matters the most, kya wo us dunke ki chot pe prahar karte hain ya nahin? Arre, I was quite impressed with Rachit, to be honest. He actually came in when he was bowling some left-arm pace in our practice earlier. Oh. I thought he was quite good to watch, but remember, there's not going to be any overarm bowling. There's not going to be any underarm bowling. It's about throws, because obviously we've got a few guys who've not played too much cricket. Look at them. Races. Look at them doing all these things. It. That is impressive. That is definitely impressive. Let's get a mic in there and wonder what Venom is saying. Venom, any words of advice or no? He's just towering. I mean, he's doing something, and wo, I believe, capture hona chahiye wahan par, jis tarike se ye sab players kar rahe hain. So yeah, it definitely, you know, looks really, really impressive. Mujhe lagta hai ki camera unke side se hatna chahiye ek baar ke liye bhi, because they are definitely looking forward to making a couple of strategies. So who do you think is going to come in at number three? Number three is always that crucial. Ketan. Jaise aise, you know, hota hai ki number three hamesha important hai. Exactly. Anchor. So he should be the one jo ki aaye, and he should be the one jo ki, you know, team ko lekar ke jaye. But I also, देखिए यही बात है. Number three definitely we want, but उससे पहले भी कोई नहीं चाहता उनके fans की out भी हो कोई. Correct. That's true. It's going to be a great match. You know, we've got a couple of crazy. Look at them. Look at them enjoying. Loving it. Loving it. They are loving it. Just starting. They तो celebrating like they've already won, यार. That is lovely. You know, वो moment से जो कि capture होने चाहिए. Confidence तो है. Red team's got the confidence. I think the blue team quietly think that they have a chance, but there's something of body language we speak about in sport. Yaar, ye body language thoda thanda hai idhar. Blue team ka. Mujhe lagta hai ye calm before the storm hai. Ah. That's what I believe. This is calm before the storm. Abhi ke liye, they are going for that picture that we were talking about. Dono captains tayyar hain. Trophy ke saath. Trophy this is the last. This is the last time they'll be smiling together, though. Uske baad to intensity. Dekhe, trophy hamari side mein thi. Utha ke le gaye. Pata bhi nahi chala hume. Come, we'll smile from behind, guys. That's hello, guys. We'll just try to do, you know, the thing from here only. Hello. I can toss a smiley ball at them. Oh, no, aise maarna mat. Pata chale kisi ke wahi lag gayi injury hogi to. Definitely. Lekin abhi ke liye, ye picture abhi kari ja rahi hai, lekin iske baad ki picture baaki hai. Definitely. We'll see what happens. But for now, you see, the players are getting ready. Both the teams. Hum yahan se. Okay, red, blue. Pick one. Red, blue. Ye blue, white bhi hai. I'll go for red. Okay, chalo. ऐसे ये विल डू दिस आई टेक इट और मेरी साइड रेड है देखो आपकी साइड ब्लू है ये गेम ऑन गाइस गेम ऑन हम लोग डेफिनेटली बोके में ब्लर आएंगे बट स्टिल विल टेक इट लव इट दीज आर सॉलिड मोमेंट्स दिस इज अमेजिंग यू नो वी हैव बीन टॉकिंग अबाउट दिस डे फॉर अ व्हाइल आई नो अ लॉट ऑफ द गेमर्स कमिंग इनटू टुडे एज वेल रियली वांटिंग टू बी अ पार्ट ऑफ दिस डे वेटिंग फॉर इट टू हैपन It's pretty cool that we're actually seeing it, right? The country's best gamers all coming together. Venom thinks he's already won the trophy. He's Aray, taking return the trophy. Arre Venom, Ankit, idhar chahiye trophy. Trophy yaar, hello, baad mein. Excuse me. Hello, baad mein. Hello, wapas de de. Ye toh wo ho gaya jaise gali cricket mein out hoke bolte the, main bat leke ja raha hoon. Excuse me. Ye aapne kiya kya? Maine kiya. Acha. I'm going to go get the trophy and come back. Oh, definitely. I mean, you can if you want to, but still. All right, guys. Let's get the two openers out. We're going to get this show on the road. Time for the first over, first delivery. Let's just remind everyone, there are 10 overs, 8 players. So that means two bowlers will bowl two overs. Yeah. The others will bowl, have one to bowl each. Actually, a minimum of one over each. Exactly. From the batting side, no real rules. Go for the kill. On the sides, you've got to run. Yeah. Straight down the ground, you'll see one blue cone next to the red cones on the right and one to the left on that side. And that is the sign for a 4 or 6. Anything to the left of it, anything to the right of it, is just runs. Definitely, okay? Definitely. Yes, definitely. All right, the openers, join us in the middle. Come on, guys, red team. Let's trot on. Let's go. There we go.
देखिए यहाँ पर एक अच्छा स्कोर बनाना नामुमकिन तो नहीं है लेकिन इम्पॉसिबल ज़रूर लग रहा है अगर हम बात करें लेकिन लेकिन हमारे खिलाड़ी तैयार हैं तो 120 वाज़ द प्रिडिक्शन फ्रॉम वेनम ये पिच देख करके मुझे लगता जरूर है देखिए अरे ये पिच हम मेलबर्न से लाया यार उठा के ले आए हाँ लुक एट हाउ ग्रीन एयर होस्टेस की गोदी में आई है हाँ, ये वही पिच है ऑलराइट जोक्स अपार्ट राका जोन इज ऑन द बैट इज एंड राइट नाउ पहली गेंद उनके पास आने वाली है राका जोन आप देख सकते हैं जोनाथन दूसरी साइड पर एंड फाटू इज द बॉलर सो लॉट ऑफ टॉक अबाउट फाटू बिफोर द मैच एवरीवन सेइंग ही इज वन ऑफ द की प्लेयर्स फॉर द ब्लू टीम दिस इज गोना गेट इंटरेस्टिंग वार्मिंग अप He says, I'm only going to chuck it, don't worry. I'm taking a couple of steps, I'm going to chuck it down. No ye, trial ball, huh? No ye, trial, ya, ball, trial, ball nahi hai trial ball, Raka. Trial ball nahi hai yahan par. Here we go. The first ball of this season is going to be great. The first ball of history. Game just on. Coming up for Let's you go. Guys. Fatu. Let's go, Fatu. He's ready for it. Pehli ball, oh, wide. Oh, should be called a wide. Ek run. That's a freebie first up for the red team. पहली गेंद पे एक रन डाला जरूर गया दूसरी गेंद आती हुई जो कि एक्चुअली पहली बन सकती है देखते किस प्रकार से खेली गई सिंगल लेने की कोशिश बेहतरीन ओ ओ चलिए एक रन आता हुआ देयर इज नो ओवरथ्रो फ्रॉम देयर बट फाटू गुड स्टार्ट फ्रॉम हिम स्टिल गेटिंग लूज दिस इज द फर्स्ट टाइम आई एम गोना सी जोनाथन ऑन स्ट्राइक ओ इट्स अ गुड स्ट्राइक दैट्स इनसाइड इट्स गॉट इट कीप रनिंग नो जस्ट द वन Just the one. Carnage already. I love it. Confusion, carnage. Oh. एक ही रन है यार. अंदर गए. बिल्कुल. एक रन यहाँ पर आता हुआ. फाटो इस समय थोड़ा सा कुछ पूछ रहे हैं अंपायर से कि मैंने यहीं से बॉल करानी है. जी बिल्कुल यहीं से बॉल करानी है आपको. जोनाथन के पास स्ट्राइक आती हुई. राका जोन उनके विपरीत इस समय. Well, I think they've given them two runs, यार, क्योंकि बिल्कुल वो जोनाथन has come back to strike. अब देखते हैं कि क्या होने वाला है क्योंकि सर दो रन दे दिया क्या एक ही रन तो क्रॉस कर रहे हैं ना ओके नो प्रॉब्लम वेरी गुड जोनाथन तैयार इस समय वनजी है वो देखिए गेंद अच्छी खासी थी और कैच आला गया ड्रॉप्ड कैच की कोशिश लेकिन भागना है नाकामयाब भागना है एक ही रन है नाकामयाब कोशिश सर एक ही रन है ना हां जस्ट वन रन एक रन होता हुआ जोनाथन एक ही रन है यार इट वेंट टू द लेफ्ट ऑफ दैट कोन यार बिल्कुल तो अगर वो कौन जो है ना बिल्कुल फील्डर के पास वो उसके हाँ, अगर पार जाती ऐसे हाँ, तो दिक्कत हो सकती थी लेकिन इस समय हुई नहीं वो एक्चुअली रचित के पास जो कौन था ना बिल्कुल हाँ, उन्होंने जगह बदली है इस समय फील्डिंग में हल्का सा बदलाव जोनाथन के माथे पर हल्की शिकन है लेकिन फाटू को आप देखिए शेड्स लगा के गेंदबाजी करी जा रही है उनके द्वारा स्टाइलिश गेमर्स है यार स्टाइलिश राका के पास मौका हो सकता है एक अच्छी गेंद अच्छा शॉट खेला गया और फिर से सिंगल चार Slow start. Blue team, good stuff. Didn't expect this. Fatu, solid from Fatu. Single pe single aate hue. Halanki pehli gend wide gayi thi. Agli gend dali gayi. Oh ho ho ho! Jonathan chahte the unke upar se chali jata. Arey, ye Melbourne pitch hai na? Yehi hota hai. Bouncer, love it. Early bouncer. Khair, Fatu wapas se agli gend laate hue aur dikkat hoti hui dekhiye single dalne ki koshish Rachit ki taraf se misfield hua hai lekin ek run milega. What an over from Fatu. Just 6 runs from the first over. That I think is one of the best overs we'll see. What a start for the blue team. Kyunki pehla hi tha to one of the best tha. Superb over tha yaar. Aise to 120 nahi banne wale mere bhai. Haan. Sirf 6 run first over mein and actually Jonathan plus Raka two good batsmen batting. Pressures on the red team yaar. Favorites agar hai to pressure zyada hai. 6 bina kisi nuksan ke pehla gend gaya pehla over gaya aur ek extra aaya tha. वहीं पर अगर बात करी जाए जोनाथन इस समय स्ट्राइक पर आते हुए देखते हैं इस ओवर में क्या किया जाता है लॉल्स अब देखिए लॉल्स और जोनाथन एक ही टीम में है एक्चुअली ईस्पोर्ट्स में लेकिन इस समय विपरीत हैं तो ये मुझे देखना है पहली गेंदबाजी इन दोस्तों बनाम दुश्मनों में कैसी होती है इस ओवर में पहली गेंद अच्छा बल्ला घुमाया है सिंगल निकलता हुआ सो आई थिंक एट द एंड ऑफ एवरी ओवर ना वी शुड चूज Who's over that last one was? For me, first over belonged to blue team. Okay. ठीक है? जी बिल्कुल. Okay. बिल्कुल. Done. First over belonged to blue team. Now, Raka. Wide.
यहाँ पर लॉल्स को समझना पड़ेगा कि देखिए इस पिच में जो घुमाव है ना वो उसके विपरीत आप नहीं खेल पाएंगे, तो उनको सही से गेंद करानी पड़ेगी अन्यथा दिक्कतें उनके लिए बन सकती हैं। फाटू हमारे अब डेडिकेटेड विकेट कीपर बन चुके हैं, उनको धोनी जैसी स्टंपिंग करनी पड़ेगी। लेकिन डीप ओन, भागो भागो भागो, एक और रन मिलेगा, दो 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 मिल गया, बिल्कुल अच्छी रनिंग। That's the first double we've seen, huh? बिल्कुल जी जनाब, काफी ज्यादा सही आपने बात करी है ये। Oh, yes, of course. काफी ज्यादा सही बात करी आपका वार्तालाप मुझे पसंद आ रहा है काफी। देखिए आने वाले समय में हम भी थोड़ा बहुत क्रिकेट करेंगे अगर तो ऐसे यू नो अच्छा लगेगा, तो इसलिए हम उस भाषा में जा रहे हैं। ठीक है तो अगर बात करें, देखिए ये रन बनाना नामुमकिन नहीं है लेकिन इम्पॉसिबल लग रहा है। ओ वेल प्लेड यार, दो तो है पक्का है। इज कमिंग बैक विद थ्री, नहीं जस्ट टू जस्ट टू जस्ट टू। Well played, yeah. Smartly played, Raka. Nicely. Just tucked away off his pads. I like it, I like it. देखिए राका ने जो शॉर्ट्स पहनी है ना उसका कमाल है, मैं बता रहा हूँ। खैर लॉल्स अगली गेंद डालने वाले हैं, राका के पास आ सकता है। लेकिन स्कोर गलत है यार। सिंगल निकलता हुआ। दो दो शॉली। नहीं, सिंगल की मांग। लॉल्स ने अभी तक छह दिए हैं, इससे पहले वाले ओवर में छह आए थे, अभी के लिए 12 रन हुए पड़े हैं। अभी ठीक है, दो गेंदें बची हैं इस ओवर की। जस्ट दैट वन वाइड, अगेन अनदर गुड ओवर गाइस, प्रेशर्स ऑन द रेड टीम हियर, नो फोर्स नो सिक्सेस येट। ओह अगेन नीड टू रन, नीड टू रन, नीड टू कीप रनिंग, नीड टू कीप रनिंग। अरे क्या, टू, विल ही गो बैक फॉर थ्री, विल ही गो बैक फॉर थ्री, श्योरली यस, गोस बैक फॉर थ्री, गुड रनिंग जोनाथन एंड अ बिग टंबल, लव इट। बिल्कुल ठीक है, अगर पैर इंजर हो जाते हैं तो रनर रखेंगे, ठीक है ना? बिल्कुल, मैं भागूंगा, मैं खुद जाके भागूंगा, ओके, मैं खुद जाके भागूंगा इनके लिए। लास्ट बॉल, भागना पड़ेगा, सिंगल ही है, जस्ट मिस्ड, दो रन निकाल, दैट्स द एंड ऑफ द ओवर, 16 प्लस 1 ऑफ द लास्ट बॉल, 17 फ्रॉम द फर्स्ट टू ओवर्स। या आई विल गिव दिस वन टू द रेड टीम, पे लाली बहुत आई है इनके चेहरे पे, तो ये लाल का ओवर है। हाँ, अग्री विद यू, 10 रन। देखिए मैं बन रहा हूँ आकाश चोपड़ा जी जैसा, जरूर जूनियर आकाश चोपड़ा, हमारे काफी अच्छे मित्र हो सकते थे, बस उन्होंने रिप्लाई नहीं किया इंस्टाग्राम पे आज तक। खैर आकाश मैं अभी एक फोटो भेजूंगा उनको। खैर अब अगर बात करी जाए इस अगली गेंद की, हालांकि जतिन भाई मेरे को जानते, काफी अच्छे मित्र है मेरे, उनके साथ मैंने एक इवेंट भी किया था अभी रिसेंटली, तो जी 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 बिल्कुल बिल्कुल, ही हैज टोल्ड मी दैट योर क्रिकेट इज गेनिंग वेरी क्विकली, क्रिकेट कास्टर भी बन सकते हैं, कमेंटेटर, वहाँ कमेंटेटर हो जाता है। ओह कमेंट, बिल्कुल वहाँ कमेंटेटर। लेकिन चलिए अभी के लिए देखते हैं, अगर है तो कमेंटेटर, नॉट अभी के लिए, समरी देखते हैं कि समरी क्या है, लाल कितना लाल और 17 फॉर नो लॉस, नीला कितने पानी में है, ये देखते हैं जाकर के। ओके दिस ओवर, लेट्स प्रेडिक्ट यार, आई थिंक दिस ओवर इज गोना गो टू द रेड टीम। मैं रचित को देख रहा हूँ तो मैं ओपोनेंट पे जाऊंगा, ये लाल। रचित प्रेशर यार, चल लेफ्ट आर्म। ये क्या था, ये बहुत गंदा सा एक्शन था रचित जो आपने किया, बट खैर अभी तक विकेट नहीं आई है, ये बहुत बड़ी मैं बोलूंगा सही बात है, लेकिन गेंद जाते हुए सीधा फील्डर के हाथ में, अच्छी फील्डिंग, उज्जवल कप्तान है, अच्छी फील्डिंग, सेटिंग एग्जांपल्स, लीडिंग बाय एग्जांपल, डॉट बॉल। ओके चलो लेट्स शिफ्ट ओवर टू द ब्लू टीम नाउ, लेफ्ट आर्म, ओहो व्हाट अ डिलीवरी यार, ही हैज हर्ड अस, ये रचित थ्रू, बचपन में कराते थे बट्टा गेंद, ये वो बट्टा गेंद है जो बचपन से आती थी, ये अगर मैं बात करूं ये मकाय एंटनी लसित मलिंगा से सीख करके आया, हल्का सा हाथ घुमा करके, देखिए रचित को देखिए, एक छोटा सा रन अप और ये है, ओ कैच कैच कैच, यहां पर राका दिखाते हुए कि कैसे एयर हॉस्टेस की गोदी में वो गेंद जा सकती है। गाइस दैट इज द फर्स्ट सिक्स ऑफ द रेड बुल एमईओ क्रिकेट इनविटेशनल ऑफ द बैट ऑफ राका, राका बैट अप यार, बैट अप सॉलिड फर्स्ट सिक्स ऑफ द डे for the red team, that is exactly what they needed, two dot balls, first six of the day is here, Raka gets going, Raka zone in the zone, aur ye zone hai marne ka janab, dekhiye ek aur bar koshish ho sakti hai lekin single, do to hai single jata hua, ye zyada pressure hi nahi le rahe, leaving it late, are what a throw yaar, behtareen Shakshi, solid, behtareen Shakshi, behtareen, we're watching halanki khiladi pahunch chuka tha lekin aapki aap lag ho gaya thoda sa throw, गेमर्स की भाषा में लैग हो गया। खैर इस ओवर में दो गेंदें बची हैं, देखिए जनाब प्रेशर अगली गेंद,
Oh, six more. Two sixes in the over. This time around, it is Jonathan who swipes it. Arre, red team. Red team is coming. लाली तो है देखिए जिस तरीके से राका की तरफ से एक छह फिर जोनाथन की तरफ से अब छह आखिरी गेंद इस ओवर की फील्डर के हाथ में ठीक है एंड ऑफ द ओवर डॉट बॉल शैल वी कैच अप विद अनदर फ्रेंड ऑफ अस बिल्कुल अपने मित्र के पास जाते हैं और देखते हैं कि आदर्श और उनके सारे मित्र क्या बातें कर रहे हैं इस समय सो अभी हमारे साथ जुड़े हैं केतन भाई एंड वी I'm going to ask him, are you satisfied with the team's performance right now? More than satisfied. Abhi to acha khel rahe hai. Like starting mein bola tha thoda aaram se hi khelna kyunki ball bounce ho raha hai. Upar lag ke catch ho jaye usse better hai ki wicket na hi de. Yes, like initially unhone do over bahut aaram se dheeraj se khela aur abhi Raka ko aapne dekha ek first sixer unhone mara hai to like क्या लग रहा है कितना कितना रन ये कर सकते हैं व्हाट इज योर प्रोजेक्टेड स्कोर कि 10 ओवर के अंत तक अगर ये साझेदारी जम जाती तो कितना होगा मेरी हमारा प्रोजेक्टेड स्कोर ये था 120-30 के आसपास बट जिस तरीके से ओपोनेंट रन दे रहे हैं वाइड एक्स्ट्राज ये वो तो उसको मिला के थोड़ा 140 अगर टच ओवर मजा आ जाएगा ठीक है चलो गाइस देखते हैं कि गेम की तरफ बढ़ते हैं जल्दी जल्दी एंड देखते हैं कि क्या केतन भाई ने जो प्रोजेक्शन किया है वो हो पाता है कि नहीं ओवर टू यू थैंक्स आदर्श थैंक्स यार 31 फॉर नो लॉस तीन ओवर के बाद वी जस्ट सॉ अ सिंगल इन अ वाइड ओह वेल बॉल फट्टू इज फिनिशिंग बोथ हिज ओवर्स अर्ली यार नाउ दैट्स एन इंटरेस्टिंग स्ट्रेटजी मुझे लगा बाद में अगर एक ओवर रखा था तो मुझे लगा था देखिए जनाब जब तक गेंद पुरानी हो जाती है तो उसका स्विंग खत्म हो जाता तो उस हिसाब से अगर करवाते तो दिक्कतें बन सकती थी लेकिन नहीं ओह वेल बोल्ड यार ये अप्रोच वेल बोल्ड नहीं नहीं ठीक था ही केम डाउन द विकेट ये जोनाथन के लिए खराब हो सकता था पीछे आते आते हिट विकेट हो जाते ऑलमोस्ट जनाब नजरें उनकी भी तेज है वो चील की तरह है इस समय ओ कैच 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 अरे एक तो है टू टू वेल प्लेड इन द एंड Good stuff, yeah. Well played, yeah. Jonathan, good adaptation. Jonathan, जिस गेम में जा रहे हैं मैं बता रहा हूँ इनकी बॉडी का भी जायरो सेंस ही अलग है तो काफी अच्छे तरीके से अडेप्ट कर चुके हैं इस गेम को एक छह मारा इन्होंने पिछले ओवर में इस ओवर की बात करें तो अभी दो इनके हिस्से में अब फाटू की बारी है अगली गेंद कराने की अच्छी गेंद है ये गेंद जाएगी जनाब भागना पड़ेगा ये गेंद जाएगी और ये ऐसा जाएगी कि दो रन ले सकते हैं लेकिन एक ही लिया जस्ट वन ओह इट्स गेटिंग इंटरेस्टिंग 34-3.4 देखिए मैं नहीं चाहता हूं आज एक मैच खत्म हो हालांकि 10 ओवर के बाद पारी बदलेगी लेकिन मैं चाहता नहीं हूं प्लेड यार दो तो है नहीं दो तो है फेक शाबाश गुड रन गए एक और ओवर थ्रो नहीं नाइस गुड स्टफ अभी भी एक गेंद बची हुई है जनाब एक बॉल तो है ना नहीं चार ओवर हो गया ऑलराइट 37 पे बिना किसी नुकसान के चार ओवर बाद ये स्कोर हमारा अरे इंटरेस्टिंग स्ट्रेटजी टीम हडल तो आ गया 37 इन फोर ओवर छह ओवर बाकी है एंड दे कॉल्ड अ टीम टाइम आउट थोड़ा सा पानी थोड़ा सा रेडबुल बिल्कुल टैक्टिकल टाइम आउट आता हुआ हमारा जैसे अगर हम यूं जैसे कि आप आईपीएल की बात करें वहां पर भी दिखता है स्ट्रेटेजिक टाइम आउट आता है ये टाइम आउट इस समय कप्तान भी आ चुके हैं बातें ये टाइम आउट स्पॉन्सर्ड बाय रेडबुल है ये स्पॉन्सर्ड बाय ये रेडबुल प्रो टाइम आउट है रेड बुल एमियो प्रो टाइम आउट यहाँ पर देखने को मिलता है पीछे आप हमें देख सकते हैं हमारे अच्छे प्यारे से चेहरे इनका ज्यादा प्यारा चेहरा है मैं आज सुबह नहा नहीं पाया था मेरा कम प्यारा चेहरा है ये सबके सामने नहीं बोलते होते ना खैर इनका काफी ज्यादा प्यारा चेहरा मेरा थोड़ा कम प्यारा चेहरा है वहीं पर आप देख सकते हो कितने क्यूटीज प्लेयर्स हमारे बैठे हुए जॉनथन पीछे मुड़ के देख रहे हैं थक गया जॉनथन थक गया ओके यू गुड अरे जॉनथन में स्टैमिना बहुत है वो तो सॉलिड है यार खैर वही अगर बात करी जाए आप दोनों साइड्स पर भी देख सकते हैं खिलाड़ी तैयार जैसे जॉनी इस तरह बैठे राका उस तरह बैठे हुए हैं जस्ट सम ऑफ द हाइलाइट्स फ्रॉम अर्लियर दैट वाज वन ह्यूज हिट वो तो भागना चाहिए था लेकिन भागा नहीं उसके बाद दिस वाज द ओवर यार दिस वाज द फर्स्ट सिक्स देन दैट सेकंड वन इज इवन बिगर स्ट्रेट लॉन्ग And nice to see a lot of people coming in to watch their favorite gamers. I know it's hot in Mumbai, lekin bilkul when it's gaming and cricket crossover, yaar, dekhna hi padega. हमारे प्यारे खिलाड़ी जो e-sports वाले हैं, वो अब हमारे प्यारे खिलाड़ी जो कि sports वाले बन चुके हैं, ये एक अच्छा transition है. और इसी प्रकार से देखिए transition चले तो हर्षोल्लास, खुशी, आनंद सब चीजें रहती हैं आपके जीवन में. बिल्कुल ये smiley देखिए, ये smiley ही तो सब कुछ दर्शाती है. आप अभी के लिए टीम ब्लू के साथ थे, मैं तो लाल के साथ ही जाना चाहूंगा क्योंकि ये जो लाल है खतरा बन रहा है ब्लू के लिए. I think the last over actually for me belonged to blue team blue
गुड ओवर अगेन, दोनों ओवर जो फटू डाला, सात रन आए थे. सो आई थिंक बोथ दोज ओवर्स वेंट टू टीम ब्लू. तो एक्चुअली अब तक चार ओवर जो हुआ था, बिल्कुल, उनमें से दो ओवर्स टीम रेड, टू ओवर्स टीम ब्लू. सो आई थिंक इवन स्टीवंस तो है अब तक. अभी के लिए काफी अच्छा है. हालांकि अब देखना यह है कि जब ये टाइम आउट खत्म होगा तो खिलाड़ी क्या स्ट्रेटेजी, क्या रणनीति बना करके आने वाले हैं. और अभी के लिए मुझे लगता है थोड़ा उनको समय देते हैं खिलाड़ियों को, और हमारे जो काफी बेहतरीन मित्र हैं जिनको काफी लोग अपना आदर्श मान सकते हैं, भाग रहे उधर, वो इस समय थोड़ी भागा दौड़ी अपनी कर रहे हैं क्योंकि उनको भी बातें करनी है थोड़ी सी. तो देखते हैं उनकी बातों के पिटारे में इस समय क्या है. आदर्श, टेक इट अवे. सो अभी मैं बुलाना चाहता हूँ घातक भाई को. हियर इज द माइक. अच्छा चलो मैं पकड़ ही लेता हूँ. सो क्या लग रहा है अभी, लाइक जॉनथन एंड राका उन लोगों ने अभी वार्म हो चुके हैं वो लोग फील्ड में, और अभी शॉट्स भी लग रहे हैं उनके, कनेक्ट हो रहे हैं. यस, प्रॉपर अभी सेट होने के लिए खेल रहे थे इतने टाइम से. अच्छा, तो अभी ये छह ओवर आपको मतलब थोड़ा एग्रेसिव गेम प्ले देखने मिलेगा उनका. ओके, सो चार ओवर हो गए, छह और ओवर बाकी हैं. एंड जल्दी बताओ स्कोर कितना हो सकता है. 120 के पार हो जाएगा. तो इनकी साझेदारी टूटने वाली है या नहीं. लग तो नहीं लगा रहा है, लेकिन 40 रन करने के बाद रिटायर होना पड़ेगा. तो एक तो बंदा हमारा 40 मार देगा अभी. ओके, दौर में. तो गाइस आप लोगों ने सुना, आपको एक जन रिटायर होगा 40 रन होने के बाद. सो अभी हम जाते हैं ओशन के पास एंड लेट्स हियर इट आउट फ्रॉम देम. यस, चलिए वापस से शुरुआत करते हैं गेम की अब, क्योंकि एक गेंद हो चुकी है. अब देखते हैं आगे गेंदों में क्या होता है. कप्तान स्वयं आए हैं, प्रकट हुए हैं इस समय गेंदबाजी पर. ले क्या दिक्कतें हो सकती हैं इस सिनेरियो में. ऋषभ कर्णवाल, ये गुड़गांव का लड़का, ये जो एनसीआर का लड़का है, ये इस समय धो रहा है. और ये ऐसे धो रहा है कि क्रिकेट बैट को सच में मतलब एनसीआर वाले तरीके से. व्हाट अ शॉट यार, बैक ऑफ लेंथ बॉल. ये जो बाउंसी पिच ना मेलबर्न वाला जी, जस्ट पिकअप शॉट था. देखिएगा कैप्टन, देखिएगा कैसे खेला गया. ओवर द बॉलर्स को जवाब दिया है, और ओवर द बॉलर्स हेड, ये तो कॉन्फिडेंस बूस्टर है. कप्तान को जवाब दिया गया. ये अब कप्तान को सीरियस रहना पड़ेगा, नहीं तो ये लाल के खाते में जाएगा. ओवर 43, नो लॉस, 6 ओवर्स टू गो, रन्स आर पाइलिंग ऑन, प्रेशर ऑन द कैप्टन ऑफ द ब्लू टीम. दिन में तारे याद दिला सकते हैं. अब देखते हैं क्या होने वाला है. अगली गेंद कप्तान, एक अच्छी लेंथ की गेंद थी लेकिन उस पर सिंगल आता हुआ. Well fielded. Blue team doing a good job, staying in it. I like this. First balls, 6. Now pressure back on the opposition. 4.2 to ho gaya. Chaliye. Agli gend. Oh, what a shot. Lekin fielding bhi achhi rahi hai. Kafi. हालांकि ये ज्यादा रन मिल सकते हैं, एक की मांग थी, दो मिल चुके हैं क्योंकि वो जो फील्ड से गेंद बाहर गई. लेकिन आप सोचिए अगर उज्जवल पकड़ लेते तो कॉटन बोल्ड हो सकता है, लेकिन रिफ्लेक्सेस थोड़ा दिक्कत दे गए. अरे गेमिंग पे नहीं है ना, इसलिए रिफ्लेक्सेस. अरे देखते हैं अब जॉनथन को अगला जवाब कैसे देने की आदत होती है. लेकिन जॉनथन, दैट इज अ बिग वन, दैट्स अ बिग वन, दैट्स द बिगेस्ट ऑफ द डे. जॉनथन सेकंड स्ट्राइक फ्रॉम हिम. अभी तक मैंने इनको थम से खेलते हुए देखा है, लेकिन आज कलाइयों का उपयोग किया जा रहा है जॉनथन के द्वारा. लाजवाब, सुपर, लविंग दिस, एब्सोल्युटली लविंग इट. कप्तान थोड़े चिंता में, अगर कप्तान टूट गए तो कौन संभालेगा. अच्छी गेंद, गुड कमबैक यार, गुड कमबैक, सेम सेम, बढ़िया, दैट्स द वे टू डू इट. वेल डन टेक्नो. लास्ट बॉल लॉल्स गाइस, नहीं खत्म हो गया जी. दैट्स द एंड ऑफ द ओवर. पांच ओवर के बाद इस समय. That's a huge over यार, 15 रन. ये बहुत ज्यादा महंगा ओवर था, ये टीम लाल के खाते में गया. इतना महंगा ओवर मुझे नहीं लगता कि टीम ब्लू जो है वो झेल सकती थी. टेक्नो का, कप्तान का पहला ओवर. सो दिस ओवर गोज टू टीम रेड. या आई थिंक दैट्स 100% अ टीम रेड ओवर. 52 पे 52 पे शून्य. सम फिजियो वर्क ये क्या इस मैच में. अरे हरनेत आए हैं कुछ ना कुछ बैंडेज ही लेकर. इस बैंडेज में अगर जादू हुआ ना तो चेन कुली की मेन कुली हो जाएगा. हरनेत डबलिंग अप इस फिजियो, सॉलिड यार. इस समय स्टोरीज बनाई जा रही हैं. ओ रन आउट चांस, नो, वेल फील्डेड यार, फटो. ओ चांस, चांस आउट दैट. ये बढ़िया हो सकता था. नॉट आउट. अरे फटू, प्लेयर ऑफ द डे सो फार यार. Solid. Outstanding. He's everywhere. Bowling bhi, field pe bhi.
अभी के लिए वापस से जोड़ा जाएगा उन विकटों को जो कि टूटी थी, पर खैर लॉल्स फिर से तैयार। ऑल्सो रिमेंबर एवरी बोलर हैज टू बोल एटलीस्ट वन ओवर। बिल्कुल, लॉल्स का ये दूसरा है, हालांकि उनका पहला ओवर की अगर बात करें वो भी थोड़ा सा महंगा गया था। ये विकेट के कितना करीब था। That could have been out, but instead they will run two. That was millimeters away, yaar. Millimeters away. मुश्किलात काफी हैं, हालांकि इस समय अगर गेंदबाज शिकन आप देख सकते हैं माथे पर लॉल्स के, हालांकि चश्मा पहना हुआ है, पर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। क्या इनमें से कोई पहले? ये तो four या six ये चौका की उम्मीद हो सकती थी, हालांकि सीधा फील्डर के हाथ में गया, सिंगल लिया गया। बात करें, देखिए एक चीज थी जिसके ऊपर हम आ सकते थे, 50 के ऊपर की साझेदारी हो चुकी है, हालांकि इनमें से पहले कौन 50 डालेगा, 40 जो भी एक माइलस्टोन यहां पर रहने वाला है देखेंगे। अभी के लिए 30 का माइलस्टोन सेट करते हैं। देखिए काफी करीब तो ये पहुंच चुके हैं। लॉल्स की अगली गेंद हवा में वो सेव बाय द नेट। गेमर फ्लीट की तरफ से थोड़ी सी कैलकुलेशन मिस्टेक, वो पीछे हो गए थे, अगर आगे रहते तो ये कैच उनका हो सकता था। Saved by the net, net pe laga. Bilkul. So now, remember, Fatu has bowled 2, Lols has bowled 2, Shakshi still has to bowl, Gamer Fleet still has to bowl. Techno ka ek. Oh! Lekin ye wali gend, hawa mein, behtareen. Jonathan, ek aur 6 run unki taraf se aate huye. Ye khiladi rukta nahi hai, chahe aap e-sports ki baat karein, chahe ab aap sports ki baat karein. I love it, that is a superb strike. Really had to work for that one. What a shot from Jonathan. One more. Oh, well bowled, yaar. Well bowled. Oh. Hey, overthrows. Well bowled. Lols, good comeback. Superb comeback. Jonathan, the human hit machine, going strong. End of the over. 63. Wo 10 run ka to. 100% matlab it's happening. 63 for no loss from 6. 10 runs an over. That'll get them to 100, yaar. Their target was 120. So 100 is still a decent score. But 100 to me is gettable. जनाब मार्जिन अच्छा चल रहा है, देखिए मार्जिन बहुत ज्यादा अच्छा चल रहा है, जिस हिसाब से चल रहे हैं इनका रन रेट बहुत बेहतरीन है। So Jonathan 31 of 19, Raka 27 of 16, Ketan still to come. Jonathan cross the 30 marker. यहाँ पर 10 ओवर में बात करें, he cross the 30 marker for now. We just need to see इसके आगे और क्या। Ketan भी आ रहे हैं। बिल्कुल। Venom भी है। बिल्कुल। They've got batting. Definitely. So actually it's looking pretty good. So last over I think I'm going to go with टीम रेड अगेन। ऑल राइट, विल सी। ये ओवर अगला भी मैं बोलूंगा अब टीम रेड के खाते में जा सकता है। इस समय राका के पास मौका है 30 पार करने का, फ्लीट आ चुके हैं। एक अच्छी गेंद सही हो सकती है, हालांकि ये गेंद अच्छी नहीं, ये गेंद बहुत अच्छी है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ हमारे बैट्समैन के लिए, टीम रेड के लिए क्राउड कैच। एक और छह, एक क्राउड कैच, गिव हिम अ रेड बॉल गाइस, ग्रेट क्राउड कैच, क्राउड कैच रेड बॉल्स होने चाहिए, डिजर्व्स अ केस और अ कैन। जनाब कमाल करते हैं, बेमिसाल करते हैं। Well done. They save six. चलो ठीक है। Gamer Fleet दो गेंदें, दोनों महंगी। तीसरी की बारी और तीसरी गेंद। खैर, boundary. That's a first error from Fatu. First misfield. Fatu, क्यों? यही पूछ रहे होंगे उनके टीममेट्स उनसे। क्या Fatu, क्या? We were talking about him so nicely. Commentators curse है ना? ये तो देखिए हमेशा रियल रहा है, अब देखते हैं इस बार क्या ये गेंद सही होती है। बहुत महंगा ओवर है ये, बहुत महंगा ओवर है और ये ओवर कहीं ना कहीं एक नाइटमेयर बन के निकलेगा टीम ब्लू के लिए। तो इस ओवर में 6 ड्रॉप कैच, 4-4, चार गेंदें हुई अभी तक। वाओ, एंटरटेनिंग ओवर। नहीं जनाब, ओके, लेट्स decide, will Jonathan get to 50 first or Raka? Jonathan 39 or 31? Jonathan will get to 50 first. ये अगले दो गेंदों में देखते कैसा खेलने वाले हैं। Six. ये हवा में है। ये हमारे फील्डर जो हैं वो बदल गए हैं, टीम ब्लू नहीं, टीम ऑडियंस। हमारे फील्डर्स, ऑल थैंक्स टू जोनाथन, क्रॉसिंग गुड बाउंड्रीज। 45 right now. 45 for Jonathan. He's retiring on 45. 40 के ऊपर अगर आप जाते हैं, देखिए आप यहाँ पर रिटायर करते हैं। Jonathan going on 45, not out. That's actually the perfect way to cross 40. क्योंकि 39 से अगर आप सीधा एक six मारते हैं तो that's the maximum you can. As a bat, that is the max you can get.
Jonathan, well played. Top knock, yaar. And 84. This over has cost them 21. And it's not over yet. Nice. Catch. Aye, nahi. Bhago, bhago, bhago. Ek aur. तीन खिलाड़ी एक गेंद के पीछे बावले हुए लेकिन वो गेंद किसी के हाथ ना लगी 23 runs of the over. This over has definitely gone to Team Red. 86 for no loss from 7. Team Red very, very happy at this stage. Raka still batting on 34. 86 run. 7 over. Remember, blue team won the toss, chose to bowl first. Six. Oh, almost caught. Arey, good attempt. Drop catch after drop catch, but good attempts. Theek hai. Them just dropping hints. Yeah. One catch needs to stick, yaar. 40 ho chuka hai Raka ka abhi. Ji nahi, Raka abhi ke liye retirement le rahe hain. Is samay K18 aur Ghatak. Ye Ghatak jodi hai. Ye ek bahut Ghatak jodi hai, lekin dekhna ye hai ki agle bache hue kuch overon mein ये कैसे खेलने वाले हैं केतन के ऊपर निगाहें रहेंगी तो राका इज रिटायर्ड ऑन 35 जी ठीक है केतन के ऊपर निगाहें हैं उज्जवल आते हुए देखिए ये दूसरे उज्जवल हैं डब्ल्यूसीसी के उज्जवल हैं उज्जवल आते हुए गेंदबाजी के लिए एक गेंद करवा चुके हैं एक रन मिला था साक्षी के ओवर भी बाकी है ना बिल्कुल केतन के ऊपर आती है पूरी नजरें हमें पता है ये बेहतरीन बल्लेबाज जाने जाते हैं Let's go. Runner up of MEO. Ujjwal and Sai Kiran, dono ke dono. Yep, they're both here. Ketan. Sai Kumar and Ujjwal. Ketan ek acha stance. Hey! Ketan! Runner up of MEO. Expectations. Runner up of MEO gets the first actual wicket of the day. It's only justice, yaar. Shabash Ujjwal. Solid. Love it. NT for Ketan right now. Ujjwal, amazing. This is the wicket that they needed. This is the wicket that they got. This was a big one. Although not on big numbers though. But still, ye manobal badhayega Team Blue ka. Kya pata yahin par rok dein iske baad. Superb, I love that. And now, in comes the big man. Captain. Red Bull out. Can he be captain? Fantastic. Come on, Venom. Oh, catch it. Surely. Ah, he's dropped it. Rachit. Could have been 2-2. Ujjwal. Ujjwal, I feel for you, man. Mushkilein aayi hain, bahut zyada mushkilein aayi hain agar baat kare. Ye drop catch jo hai na. Drop catch ek curse ban chuka aur ek kafi kharab curse ban chuka agar drop catch ki baat kare. Halanki is samay acche run nikalte hue Ghatak aur Venom ke dwara ek achi running kari ja rahi hai. So Venom could have gone on the first ball for a duck. Nahi hua. Ji, hua zarur hai. Ujjwal has bowled a superb over. Ek aur chance. Arey, ek aur mauka gaya. That's drop catch number 35, I think. Koi catch pakad le Team Blue se, meri taraf se 1000 G pe. Team Blue se koi catch pakad le, main 1000 G pe khud karunga. Come on, guys. Thoda to. Ek catch. Ek hi catch. Wah, Fatu, main theek hai, theek hai. Fatu, ek hi catch. Fatu ko nahi karunga. एक अच्छा शॉट है ये बाउंड्री के लिए शॉट है देखिए यहां तो दर्शक बने फील्डर ये बन चुका है देखिए दर्शक बने फील्डर ये अच्छा शॉट था ओहो हो व्हाट वाज अ वेरी गुड ओवर स्टिल वन फॉर 12 यार यू नो आई जस्ट फॉर उज्जवल आई एम गोइंग टू गिव दैट ओवर टू टीम ब्लू यू नो जी क्योंकि विकेट भी आया तीन ड्रॉप कैच जी एक विकेट टीम ब्लू उज्जवल यू गेट दैट फॉर मी यार Well done. हालांकि आप देखिए टीम रेड के लिए थोड़ा खराब गेम प्ले तभी खत्म हुआ है जब दोनों खिलाड़ी रिटायर हुए हैं नहीं तो सोचिए अगर वो अभी चढ़े रहते वो अभी खड़े रहते तो शायद ये पहाड़ बन रहा होता स्कोर जोनाथन और राका फिर भी 998 फॉर 1 दो ओवर बचे हैं 98 पे एक ये एक बड़ा स्कोर है लेकिन इस समय एक बड़े खिलाड़ी आ चुके हैं हमारे सामने टीबोन रेडी है अंकित के सामने ये दोस्त जरूर हैं बहुत पहले से लेकिन इस समय नो लव लॉस्ट ओ बेहतरीन शॉट रन्स दो एटलीस्ट सिर्फ दो अंकित की तो देखिए फिटनेस भी है साफ दिखता है कलाइयों का सही उपयोग रहेगा फोर आर्म मारते हैं बोल रहे थे आज फोर आर्म नहीं किया था इन्होंने जिम में तो आज यहाँ पे फोर आर्म किया जाएगा कलाइयों का उपयोग करना है और कुछ नहीं
हालांकि देखना भी है कि गेंद कहां जा रही है जनाब. ओके दिस बॉल ये विकेट आप कह रहे हैं देखते हैं. ओ यार ये टीम बोन का ओवर है ये टीम ब्लू का ओवर है. हम फिक्सिंग कर रहे हैं क्या. दो रन आराम से दो रन. एक पैर आगे लग के चौका या छक्का. एक पैर आगे कैश तो ड्रॉप है. कैश तो ड्रॉप है 100% कैश तो ड्रॉप है. रचित मुझे देख रहे हैं फ्लीट पक्का गाली दे रहे हैं. दो बॉल दो रन एक वेल बोल्ड यार. व्हाट एन ओवर टी बोन. ये भी अच्छा है. चार बॉल सिर्फ तीन रन. दिस इज एक्चुअली टर्निंग आउट टू बी द बेस्ट ओवर ऑफ द डे. जी तीन रन हुए हैं दो गेंदें बची हैं लेकिन इस समय घातक इनके सामने. घातक प्रैक्टिस में तो बहुत शॉट्स उड़ा रहे थे इस बार देखते हैं असली कैसा होता है. लेकिन पहले गेंद तो आए बल्ले पे. ओके ये छे पक्का छे पक्का आपकी कसम. हाँ आपकी कसम ये छे. क्राउड कैच. बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया. 103-104 एक विकेट के नुकसान पर अब ओवर कम हो रहे हैं धीरे धीरे. देखना यह है कि अब इस ओवर में क्या किया जाता है. मैं बोल रहा हूं देखिए अब है टीम लाल का. ओ वेल बोल्ड यार टी बोल्ड रन आउट चांस. अरे मार उज्जवल आपने विकेट ली थी लेकिन अब आप विकेट देने का चांस गवा गए. अरे यार वेल बोल्ड यार टी बोल्ड Superb over. That over for me goes to Team Blue. Sirf 7 run. No wicket, lekin very good over. Last over of the day. Last over. Harnit aate hue gunshot. Nahi, aap nahi kara. Ghatak ke saath. Do over baki hai. Sakshi, wahan lag jao. Do over baki hai. Sirf do bowlers hai na. Sakshi hai aur gunshot na. Nahi, aur kaun hai? Mujhe lagta hai yahi bachi hai. हाँ. इस समय जी तो उनका एक आखिरी ओवर रहेगा. यहाँ पर ये 9 हो जाना चाहिए. क्या कैच ड्रॉप हुआ यार. एग्जैक्टली एक ही ओवर बचा है मेरे ख्याल से. एक ही ओवर बचा है बिल्कुल एक ओवर बचा है. बोल दिया गया अंपायर जी के द्वारा. अंपायर डिसीजन इज द लास्ट डिसीजन. बचपन से मैं सुनता आ रहा हूँ. शाबाश अजय जी सॉलिड धन्यवाद अजय जी. बचपन में देखिए हम ही अंपायर बन जाते थे लेकिन अब आपकी सुनेंगे. आज हम देखना यह है कि घातक इस समय कैसे खेलते हैं. Come on, Shakshi. अगेंस्ट साक्षी. You have to start bowling, but we can't keep shouting. अब हमें बोलिंग भी देखनी है. देखो ये पॉज इन प्ले है. बचपन में जब आप खेलते थे तो LBW आउट मानते थे लाइक बचपन में क्योंकि वहां तो कोई देखने वाला होता ही था ना. कोई ग्राफिक नहीं है कुछ तो तब कैसे खेलते थे. अरे पैर हम यूज नहीं करते थे. Only bat. All right. ये trial ball है. ये trial ball थी. ये साक्षी के लिए trial ball थी. आखिरी over. No problem. देवी और सज्जनों दिल थाम के बैठे. एक ही over है guys. Don't worry. You don't need a drink because you've dropped that many catches. You don't deserve it. उज्जवल बन गए हैं विकेट कीपर. दिल थाम के बैठिए. आखिरी over. इसके बाद हम लोग देखेंगे highlights. लेकिन अभी के लिए. तो ocean. Let's predict final score यार. 104 था. 120. Oh. Wide. I love it. Underarm bowling. Umpire के द्वारा dismissal नहीं हुआ ये हो. ये dead ball थी. Sir, metal bat भी दे दो batsman को. Umpire उनको समझा रहे देखिए वो विकेट वहां पे मारना है. पूरा illegal कर ले. खैर मैं बोल रहा हूँ 120 का टारगेट बन सकता है. 105 है. 120 15 ओवर आने चाहिए. I think Zaya needs to come into bat next. Oh well bold यार. Six. This could be a big over. ओवर देखिए ये ओवर है जहां मिलेगा टीम रेड को एक बड़ा तो रन का पहाड़. तो दे कुड गेट 111 हो चुके हैं. हाँ 141 भी मिल सकते हैं ना. 105 है स्कोर. टीम ब्लू के लिए बहुत ज्यादा मुश्किलें होने वाली हैं. अंडर आर्म बोलिंग 111 पे एक. मुझे लगता है अब कुछ भयंकर होगा. आई थिंक अंपायर्स आर हैविंग अ चैट विद द टीम डगआउट. क्या हो रहा है ये तो मैं भी जानना चाहता हूँ. मेरी जिंदगी में भी क्या हो रहा है. खैर वापस आते हैं हम. कम ऑन साक्षी वन विकेट इज देयर फॉर यू. देखते हैं. ओके वन बॉल
6. Okay, no problem, no problem. No worries, let's rewind that. थोड़ी मुश्किल आते हैं जरूर, थोड़ी मुश्किल आते हैं. No problem, कोई बात नहीं, कोई बात. थोड़े मुश्किल आते रहने वाले हैं. बात करी जाए अगर अगली गेंद देखते हैं कैसी होगी, क्योंकि अभी तक एक ही गेंद हुई है. वाइड बॉल गई है, उसके बाद अंडर आर्म और ये हवा में उछाल दी गई है, लेकिन फिर से जाएगी तो सिर्फ और सिर्फ हमारे फील्डर्स जो कि दर्शक है उनके पास. क्या ये सबसे महंगा ओवर बनने वाला है? क्या घातक 6 बॉल पे 6-6 मारने वाले हैं? क्या ये रेडबुल एमियो के अंदर इस ओवर में कुछ बदलने वाला है? जानने के लिए देखिए अगली गेंद. नो प्रेशर, नो प्रेशर, नो प्रेशर ऑन घातक, नो प्रेशर, फुल प्रेशर ऑन साक्षी. अरे अब डाल, अब डाल, अब डाल. अगली गेंद, उछाल, 3 गेंदे. ओह हां, 3 गेंदे, 3-6. नो प्रॉब्लम, नो प्रॉब्लम. सबसे महंगा ओवर मुझे याद आता है इससे युवराज सिंह का वो वाला ओवर जो कि 19वां था. स्टुअर्ट ब्रॉड आज भी रोते हैं, लेकिन वो भी नहीं है क्योंकि वाइड भी था ना. हाँ, तो 37 मिलेगा बिल्कुल, लेकिन स्टुअर्ट ब्रॉड आज भी रोते हैं और एंड्रयू फ्लिंटॉफ आज भी मतलब सोने से पहले डर आता है उनको. और इस साल ऋतुराज ने 7-6 मारा. एग्जैक्टली 7-6 मारे उन्होंने. वो तो मैच देखने लायक था, लेकिन ये मैच भी देखने लायक है. लाइक और शेयर कर दीजिए गाइस अगर आप लोग अभी भी है. अरे ओ, अरे और सेम डिलीवरी, सेम डिलीवरी ऑन द स्टंप्स, कम ऑन, वी आर ऑन योर साइड. मुश्किल है, सेम डिलीवरी ऑन द स्टंप्स लेकिन नहीं. लेट्स गो, लेट्स गो. घातक अगली गेंद, एक और, एक और, 4 गेंदे, 24 रन. घातक इतना भी खतरनाक नहीं होना है आपको. 26 ऑफ द ओवर सो फार, 4 balls, 26, 2 टू गो. खराब है. Here we go. 2 गेंदे, क्या 2-6 मार पाएंगे घातक? क्या 2-6 मार पाएंगे घातक? Oh, wide, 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 wide. No problem, no problem. Wide से भी 6 रन आ रहे हैं मुझे ऐसा लग रहा है. 27 of 4. साक्षी, same ball. बस विकेट पे. Well bowled यार, well bowled यार. Oh, get him. अरे यार क्यों? खैर, 6-6 तो नहीं होने वाले हैं. There goes the record. Well bowled यार, साक्षी, well bowled. आखिरी गेंद पे देखते हैं क्या हो सकता है. आखिरी गेंद, दैट्स अ कमबैक यार, कम ऑन. आखिरी गेंद इस ओवर की, ये आखिरी गेंद गई ये गई है काफी आगे, काफी दूर. भागना पड़ेगा सर, भागना पड़ेगा, भागना पड़ेगा यार. नो रन, नो रन येट, नो रन फॉर दैट, नो रन येट. अब एक ही है, अब एक ही है, अब एक ही है. लास्ट ओवर है तो लास्ट ओवर है, लाइक चलो भाग लेते हैं. दो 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 रन, दो ही रन, दो ही रन है, दो ही रन है, दो ही रन है. ये भयंकर ओवर था. गुड कमबैक यार साक्षी, गुड कमबैक, गुड कमबैक, वेल डन इन द एंड. 134 मेरे ख्याल से जा सकता है अगर बात करें. और ये भयंकर ओवर था, देखिए ये काफी ज्यादा भयंकर सा था. लेकिन इस समय सबके व्लॉग्स बनने शुरू हो चुके हैं फिर से अगर बात करी जाए. लेकिन स्टैट्स हमारे सामने आप देखिए, या इन द एंड 135 फॉर 1, तो 120 वाज द पास स्कोर दैट Venom was talking about. 135 for 1, 33 of 9. 136 का टारगेट बनने वाला है ये. 136 का टारगेट, या तो टीम ब्लू में 36 का आंकड़ा कर देगा परफॉर्मेंस के हिसाब से. ये स्माइली तो है डेफिनेटली. लेट्स टेक अ लुक एट द हाइलाइट्स गाइस, बिकॉज़ इट ऑल स्टार्टेड इन दिस ओवर. दैट रचित ओवर वाज वेयर ऑल द कार्नेज स्टार्टेड. फर्स्ट 6 फ्रॉम राका, देन इट ऑल जस्ट टुक द बोलिंग टीम अपार्ट. This man, Jonathan, was in superb touch. 45, 39 से एक छक्का, and then it carried on. लेकिन मैं अभी भी हैरान हूँ, अचंभित हूँ. वो केतन का विकेट, सबकी अपेक्षाएं थी केतन के गेम प्ले के साथ, लेकिन उसी एक विकेट से चीजें खराब हुई. हालांकि जॉनथन 45 रन उन्होंने मारे हैं, राका जोन की बात करें 35 रन उन्होंने मारे हैं. लेकिन यहीं पे कहानी खत्म नहीं हुई थी, सिर्फ कहानी बहुत आगे गई थी जनाब. कहानी उसके बाद गई घातक के ओवर पर. ये लॉल्स का ओवर काफी महंगा गया. हाँ, ये ओवर तो दिस आई थिंक वाज द गेम चेंजिंग ओवर. 39-45 इसी ओवर में देखिए. एग्जैक्टली, दिस ओवर सडनली स्टार्टेड टू गो ऑल पार्ट्स ऑफ द पार्क. आई जस्ट थॉट राका वुड हैव रिटायर्ड ओनली आफ्टर ही गॉट टू 40. 35 पे रिटायर हो गया था. डिसीजन लाइक टीम बहुत आराम से खेल रही थी, लेकिन उसके बाद भी 134 तक गए हैं. 135 का टारगेट है सर. या गेम ऑफ लीच ओवर आल्सो वाज डैम एक्सपेंसिव यार. ये तो दिस वाज एक्चुअली द मोस्ट एक्सपेंसिव ओवर बिफोर द लास्ट वन. या या साक्षीज ओवर, दिस वाज द मोस्ट एक्सपेंसिव एंड इट जस्ट केप्ट गोइंग विद दैट सेम रीप्ले. मतलब ही जस्ट लुक्ड बिहाइंड हिज हेड. यहां पर ऑडियंस कैच आया था, दर्शक बने फील्डर, वो इसमें आया था. या दिस वाज द ओवर टू
to watch. Because in the end, it was just too easy. Drop catch. बार बार वो फील्डिंग, अगर वो कैचेस मिल जाते ना आपको, तो फील्डिंग का एक अलग दौर देखने को मिलता है, एक अलग तरीका देखने को मिलता है, एक अलग नज़रिया देखने को मिलता. लेकिन वो जो नज़रिया है ना, मुझे लगता है कि थोड़ा बहुत बदलता रहा खिलाड़ियों के हिसाब से, लेकिन मज़ा ज़रूर आया. उसके बाद भी आप देखिए, बाउंड्रीज पे बाउंड्रीज, बैक एंड फोर्थ, हमारे अंपायर सिर्फ भांगड़ा करते रह गए. या दिस ओवर वी kept talking about it because it kept going, यार. It just kept going. Huge sixes. And मतलब वो स्ट्रेट जो बाउंड्रीज है, लंबा है यार, इट्स नॉट लाइक अ स्मॉल बाउंड्री. दिस मेलबर्न पिच है, वो जो बाउंस ये है, हाँ, उस बाउंस की वजह से ही इज गेटिंग इट ऑन टू द बैट नाइस एंड लाइक टेनिस बॉल शॉट्स. बट सोचिए, अगर चेज हुआ, अगर चेज हो गया, अगर ये क्लोज रहा, तो पार्टी तो बनता है यार. पार्टी बनेगा, मजा आएगा बहुत ज्यादा, क्योंकि ऐसा मुझे नहीं लगता किसी ने एक्सपेक्ट किया अभी तक. अरे ये ओवर मुझे बहुत विकेट, दिस वॉज द ओवर फॉर मी. आई गॉट प्रॉपर एंजॉयमेंट. सेलिब्रेशन भी नहीं किया यार उज्ज्वल ने. उज्जवल वॉज लाइक, मेरा रोज क्या, मेरे को तुम ओवर करवाते यार तुम. एमईओ का रनर अप इन यू, विकेट तो है ये देख. दैट वाज इट, दैट वाज द मोमेंट यार. दैट टू केतन, द गाय वी वर ऑल टॉकिंग अबाउट. थोड़ा एक गुड लेंथ पर गेंद था और खिलाड़ी आगे आ गए, उनको लगा वो थोड़ा फ्रंट पर खेल सकते हैं, उछाल दे सकते थे गेंद को, लेकिन ऐसा हुआ नहीं. हालांकि उसके बाद सेम कहानी आ गई मिस फील्ड्स की, बैक एंड फोर्थ, सिर्फ और सिर्फ मिस फील्ड्स आते रहे और वो मिस फील्ड्स ने दिक्कतें दी. लेकिन ये था वो ओवर जो सबसे बड़ा टर्निंग पॉइंट बना, 105 से 134 पर जाना. बट यू नो, आई विल से वन थिंग जी, वी हैव टू गिव अ सम क्रेडिट, कुड हैव इजीली बीन 6 sixes, लेकिन लास्ट टू बॉल्स में तो चीजें बदली सर. हां समथिंग यार, समथिंग नॉट इजी. वो पैरों में गेंद डाली गई थी सेकंड लास्ट, जिसके कारण मुश्किल हो गई, अन्यथा काफी ज्यादा चीजें बदल सकती थी. हालांकि अब मुझे लगता है आप और मैं एक वॉक पर चलते हैं, लेकिन जब तक हम वॉक पर जा रहे हैं ना, देवी और सज्जनों, अगर आप लोग देख रहे हैं, सो मेक श्योर कीजिए कि आप लोग लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और सब्सक्राइब करें, और कमेंट सेक्शन में बताएं क्या ये 135 हो सकता है या नहीं, क्या टीम ब्लू 135 का स्कोर लेकर के जा सकती या नहीं, क्योंकि धुरंधर जरूर थे हर तरफ, लेकिन ये धुरंधरों ने भी चीजें बहुत ज्यादा बदली हैं. ऐसे में अगर बात करी जाए, हमारे साथ हमारे एक मित्र हैं जो कि हालचाल जानते रहते हैं, तापमान जानते रहते हैं, तो जाते हैं एक बार यूफो के पास और जानते हैं कि क्या चल रहा है दूसरी साइड पर. यूफो, हु डू यू हैव मैन, टेक इट अवे. ओके, ओह, हम आ चुके हैं. तो अभी हमारे साथ जुड़े हैं दो दर्शक, एंड ये लीजिए. हेलो सर, क्या लगता है कि अभी आपने दोनों टीम का प्रदर्शन देखा, एंड डू यू थिंक कि इतना बड़ा जो इन लोगों ने एक मार्जिन, एक मार्क सेट किया है, वो अचीव कर पाएगी टीम ब्लू, जहाँ पे टीबोन, फाटू सब बड़े बड़े क्रिएटर्स हैं. आई मीन सामने भी बड़े क्रिएटर्स ही हैं रेड में भी. यस yes. पर मुझे सुनने में आया है कि ब्लू टीम से जो है फाटू एंड टीबोन, ये दोनों बैटिंग अच्छी कर लेते हैं. लाइक दैट फादर सन कॉम्बिनेशन, इज इट गुड? डिपेंड करता है कि सामने फैमिली कैसी है. तो मैंने ये तक सुना है कि टीबोन इंटरनेशनल प्लेयर है, सो डेफिनेटली ही इज गोइंग टू स्कोर 40 प्लस रन्स. तो बहुत लोगों को नहीं पता है कि लाइक टीबोन हैज़ अ वेरी गुड स्पोर्ट्स बैकग्राउंड, तो अभी देखते हैं कि काफ़ी लोगों ने एंटिसिपेट किया है. मैं ये जानना चाहता हूँ कि आपको क्या लगता है हाईएस्ट रन कौन करेगा, लाइक फ्रॉम द ब्लू टीम, लाइक ओपनिंग कौन करने वाला है, आपको क्या लगता है कि अभी आपने देखा प्लानिंग वगैरह, इन लोगों ने बॉलिंग सेट करी थी, तो हु डू यू थिंक इज गोना बी द ओपनर फॉर दिस टीम? मुझे फाटू लग रहा है. Okay. And because उस फील्डिंग भी काफ़ी अच्छी की है. हाँ. And जब मैं प्रैक्टिस में देख रहा था, वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे शॉट्स भी मार रहा था. Okay. So I strongly believe कि ब्लू टीम से कौन सरप्राइज पैकेज देख के आता है. Okay. Let's see कौन सी ऑडियंस भी क्या किसको सपोर्ट करती है. आई मीन जिस हिसाब से उज्ज्वल ने बॉलिंग करी थी, ही टुक 1 विकेट, तो मेरे को हाई होप्स है कि बैटिंग में भी वो कुछ कमाल करके दिखाए. तो रेड टीम से आपको क्या लगता है, हु इज गोना बी द हार्ड हिटर, लाइक कौन विकेट्स गिराने वाला है, यू नो कि वो एक टेंशन का माहौल क्रिएट कर देगा ब्लू टीम के लिए, ज्यादा रन स्कोर नहीं करने देगा? दो प्लेयर्स तो डेफिनेटली जो है बॉलिंग के अंदर इकोनॉमी मेंटेन करके रखेंगे, वो है राका एंड केतन. Okay. क्योंकि राका का स्पोर्ट्स बैकग्राउंड बहुत स्ट्रांग है, एंड केतन का हमें मालूम है कि वो प्रोफेशनली खेलता है. सो इन दोनों से काफी ज्यादा हाई होप्स है बॉलिंग के अंदर. बाकी लेट्स सी, जोनाथन जिस हिसाब से बैटिंग किया है, मुझे ऐसा लग रहा है कि बॉलिंग के अंदर भी वो फुल प्रैक्टिस करके आया होगा. और मैं ये जानना चाहता हूँ कि लाइक जैसे ब्लू टीम ने अभी इतने सारे कैचेस वगैरह ड्रॉप किए, अगर वो ड्रॉप नहीं करते तो क्या स्कोर थोड़ा और कंट्रोल हो सकता था? लाइक डेफिनेटली स्कोर बहुत ज़्यादा चेंजेस मिलते हैं हमें स्कोर में. आई गेस 80 तक ही स्कोर. Okay. हो सकता था. ये जो स्कोर्स है लास्ट के ओवर्स में ही, 6th ओवर के बाद से ही आना चालू हुए जॉनी और घातक. Okay. ने मारा है. चलो, थैंक यू सो मच गाइज, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस, एंड आई होप आप लोग सब इन्जॉय कर रहे हो. नाउ आई एम गोना बी ओवर टू ओशन, लेट्स गो.
wait, I'll call you. All right, you will call them. Lekin usse pehle agar baat kari jaye. One second, please do this. That's why it's done, blue team. Catch the ball, blue team. Care. Enough trash talk from commentator side. She knows how it's done. Comes up, please. That's all. Come on, yaar. I mean, it's that simple. Zaya, have you got it? That's okay. You caught it, we'll count it. हम लोग वो बाद में देखेंगे, लेकिन अगर बात करें जो आपकी टीम ने बहुत ज़्यादा बेहतरीन बैटिंग करी है, but do you think स्कोर और बढ़ा सकते थे या फिर are you satisfied with the score? Like यार एक तो तुमने केतन बेचारे को नजर लगा दी यार. Sorry bro. Sorry. अरे sorry मत बोल. केतन that's a crap shot यार. नहीं crap shot. No sorry. बहुत अच्छा. उससे बाद में मेरे को एक कूटेगा. अरे Zaya, you're gonna open the bowling ना? नहीं नहीं. अरे यार 31 में मिलेंगे, सेक्टर 31 गुड़गांव में मिलेंगे. स्ट्रेटजी है. स्ट्रेटजी क्या है? फुल स्ट्रेटजी. बता कि वो स्टार्टिंग से ही उनको थोड़ा डीमोटिवेट कर देंगे. कैसे? अच्छा बॉल आउट कर कैसे? सिंपल, टू इजी. कैसे मतलब पहला ऐसे कुछ ऐसे डिसाइड किया कि पहला बॉलिंग किसको देंगे या क्या चीज है कुछ? अभी तक हो रहा है. डिसाइड किया है क्या पहले कौन बोल रहा है? हां इसलिए वो अच्छा स्ट्रेटजी नहीं बताना. वो 39 पे 6 सीधा मारा एकदम से उठा के एंड 45 तक ही बैठ गया. प्लान था? डिड यू नो यू ऑन 39? यू हर्ड अस और नो? नो मैं तो लाइक ऐसे ही जब बॉल आ रहा से मार रहा था. मैं रन्स वन नहीं देख रहा था, तो सामने वाले इजी थे यार. और थोड़ा टफ कंपटीशन चाहिए उधर. तो कितने दिन से प्रैक्टिस कर रहे थे? नहीं ज्यादा मैं फुटबॉल खेलता, बट क्रिकेट भी हो जाता है. नेचुरल स्पोर्ट गेम जो भी हो आए ना ब्रो. बट लाइक यू नो एग्जैक्टली, बट लाइक यू नो जिस तरीके से आप खेल रहे थे ऐसे सामने से, व्हेन द फर्स्ट ओवर वॉज देयर वर्सेज वेन इट वॉज योर लास्ट ओवर, लास्ट बॉल जो भी आपने खेली, तब तक कितना कंफर्टेबल हुए, कितनी जल्दी कंफर्टेबल हुए, टाइम कैसे लगा, लाइक हाउ डिड यू अडैप्ट ऑन द फील्ड? सो पहले वही हम लोग ने प्लान वही किया था कि पहले स्लो खेलेंगे, पहले देखे बॉल कैसे. नहीं स्लो तो नहीं खेले यार. 45 ऑफ 90 स्लो स्लो था. अगर चांस मिलता तो हाफ सेंचुरी भी हो जाती यार. हाफ क्या, फुल भी मार देता क्या. ये लोग सामने वाले बहुत ईजी थे. एंड स्कोर इनफ 135 क्या जीत सकते? इनफ क्या इनके, आई गेस 70 भी नहीं मार रहे. ऑल आउट करेंगे 50 लग रहा है. 50 में ऑल आउट हो जाएगा ये लोग. बहुत इजी है. ज्यादा विकेट कौन लेंगे? आपके स्कोर से कम इनके पूरी टीम का स्कोर होगा. आप ऐसा कुछ कह रहे हो? हो सकता है, क्या पता. ठीक है, अगर मार दिया तो उन लोग ने. विकेट कौन लेंगे टीम में? अभी लाइक बॉलिंग केतन है, घातक है, मैं हूँ, तो ईजी है. मतलब easy hai, fir chhod, come let's go catch definitely, up with definitely. The other side, let's catch up with the other let's people, let's catch up with them, let's catch up with them, let's catch up with the players. aur wahan par dekh rahe ho, mujhe lag raha hai fixing chal rahega, like raka udhar khade hain us team ke sath. ye kyun hai, kaise hai, kya hai, ye mere bahut sare sawal rahenge. lekin guys please, where's fatu aaiye. fatu aaiye yahan catch somebody ye bhi chhod diya. Guys, come on, यार. Fatu. Come on, यार. क्यों यार? क्या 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 हुआ? क्या गलतियाँ क्या हुई? We were talking. We were talking you up also. हाँ. गलतियाँ क्या? बस catches miss हुई हल्की फुल्की. वो blame नहीं कर सकते. Blame नहीं कर सकते. तो नहीं भाई. 10 में से 20 catch छोड़ी हैं तुमने? 10 में से 20. हाँ. तो fielding practice नहीं किया ना? बिल्कुल नहीं. हम क्या कंप्यूटर आके बैठते हैं, क्या बका रहे हो हमें यार. अच्छा, सो व्हेन यू वर सेइंग कि लाइक फाटू प्रैक्टिस करता है, वो WCC वो उस पे करता है, मतलब वो जो. अरे इन्होंने गलत सुना. मैंने नहीं बोला कि मैं 6 साल पहले खेलता था, ये बता के आई ये 6 साल से खेल रहा है. बताओ भाई. Okay, but tell me what is going through your mind. You're over and let's talk about that. And then you came back nicely. So what is going through your head? So I didn't practice bowling that well. So once I like did 2-3 rounds of bowling, I figured what is the actual way you of. You thought bowling. This bowling, now when they told you bowling. It's not about this or this. It's about like the hitting and the pace and everything. So मेरे को 2-3 round में समझ गया, फिर मैंने take over किया. So next time you'll just get 6 wickets, na? 6 next balls. Time, yeah, they're dead. You know, like. Finished. Yeah. I have a question for the captain himself. आइए सर, हल्का सा आपसे भी थोड़ी सी बातचीत करनी है. 134 is the target right now. बहुत अच्छा खेली है वैसे रेड टीम, बट वो नहीं जानना था आप कब तक. हम अपना बता रहे हैं. बहुत अच्छा खेली है रेड टीम, बट अभी हमें उस हिसाब से हम डिसाइड कर रहे हैं कौन ओपन कर रहा है, क्या कर रहा है. एग्जैक्टली, लाइक प्रेशर है या आर यू लुकिंग फॉर एन अपॉर्चुनिटी और इज इट अ प्रेशराइज थिंग? प्रेशर है वैसे, क्योंकि जो अच्छा स्कोर बनाया है उस हिसाब से प्रेशर है लाइट, बट हमें देखना है स्टार्टिंग ओवर में वो क्योंकि बॉल किस टाइप के. सो यू नो, या आई वाज जस्ट गोना से दिस इनिंग्स में हु इज गोना गिव यू गाइस विंग्स, हु इज गोना Who do you think is going to be this, you know, starting like Fatu again? And you know, in that case as well, abhi dekhiye,
जैसे रेड टीम ने एक चीज बोली दैट वाज कि हम स्टार्टिंग से थोड़ा सा बेसिक तरीके से खेल रहे थे, धीरे धीरे मोमेंटम बना रहे थे. व्हाट्स योर स्ट्रेटजी इन वन लाइन, स्टार्टिंग से ही रखोगे या फिर आराम से खेलेंगे? स्टार्टिंग आराम से और धीरे धीरे यू विल पिक अप द पेस. राचित, वन लास्ट क्वेश्चन कम टू यू यार, बिकॉज यस सर, डिड यू गिव इन टू द प्रेशर ऑफ अ सर्टेन मैन हु वाज सिटिंग नेक्स्ट टू मी, हु जस्ट shouted your name and said ye over to red team jeetega. Isse to main ye jab event khatam hoga baat karunga. Theek hai, isse to main baat karunga. I'm just gonna move away. Abhi kar le, no problem. Hame baat karni padegi. So guys, thank you very much. This was my last casting. If we just talk about it. Thanks guys, good luck. It's going to be a fun second half. Should we go and try and find a few fans? आदर्श के पास तो देखो लोगों की भीड़ जमा है भाई, मेरे मुंह पे मत मारना, बट खैर आदर्श के पास ही जाते हैं, आदर्श से ही थोड़ी बातें करते हैं. केतन इज ऑलरेडी वार्मिंग अप. ये मुझे केतन, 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 फर्स्ट ओवर सेकंड, ऐसे सोचा है क्या फर्स्ट ओवर कराने वाले हैं कोई? कैसे? अच्छा नहीं बताना. क्यों बताया, हो चुका है. केतन इधर, घातक उधर, फील्ड पे भी भयंकर थे लेकिन इस समय आदर्श चलिए. सो गाइस, अभी हमारे साथ जुड़े हैं दो फैंस एंड I would like to know आप लोग के फेवरेट्स कौन है, बताओ. I'll gather some of them. We have Venom, we have Zaya and Red Team भी इधर है. तो I think you were talking about Ketan, right? Yeah. Ketan भाई, we need you. Can you join us here? Ketan, K18, please come here fast. So क्या जानना चाहते हो? What do you wanna ask from Ketan? So basically, I want to ask question from Ketan. Will you join Team India? तो आप Team India कभी join करोगे क्या? Like? नहीं. क्योंकि लाइक उतना अच्छा नहीं खेलते हम. बट पीपल आर वेरी कॉन्फिडेंट अबाउट यू. लाइक अभी ऑडियंस में भी पूछा था तो दे वर लाइक यू नो, एज अ फैन आई वुड लाइक टू जॉइन अगर कभी भी मौका मिलता है टू बी विद द टीम एंड ओके देखने के लिए कि हाउ दे प्रिपेयर, हाउ दे गो फॉर द मैच एंड जीतने के बाद कैसे सेलिब्रेट करते हैं. दैट इज रियली अमेजिंग. आई होप यू आर हैप्पी. एंड आप किससे कुछ जानना चाहते हो लाइक रेड टीम में से? जॉनाथन. आई थिंक जॉनाथन इज बिजी विद हिज फैंस राइट नाउ. वी हैव सम पीपल हियर. वी हैव ज़ाया. वेनम भाई, he's such a prominent figure, you want to ask something to him? I'll call him. Yeah. Venom bhai, can you join us? I need you for a minute. Ah, Venom. Nahi nahi, trophy abhi baad mein dete hain. So what do you want to ask him? I think he clear winner hai. Okay. Kuch tips dena chahoge fitness ke liye? Dekho, subah utho sabse pehli baat. Running ke liye jao ya cycling kar lo ya swimming kar lo jo aapko theek lage, aur apni diet pe control rakho. Gym jana hai aap gym jao. इससे बन जाती है बॉडी. मैं यही करता हूँ रोज. डिसिप्लिन इज इम्पॉर्टेंट बेसिकली. सो लाइक इवन आई वांट टू नो लाइक बहुत लोग प्रोजेक्ट करते हैं कि यू नो यू हैव टू डू अ लॉट ऑफ थिंग्स, एक डाइट पे चलना चाहिए एकदम स्ट्रिक्ट वाला, ऐसा जरूरी है या थोड़ा बहुत बीच बीच में चीट भी कर सकते हैं अपने डेली रूटीन में? हम गेमर्स फिट हो सकते हैं लाइक आपने तो प्रूव किया है, बट इन जनरल इज इट रियलिस्टिक फॉर अस? इट इज़ वेरी रियलिस्टिक. या डिपेंड करता है कि आपको किस टाइप की बॉडी बनानी है ना. इफ यू वॉन्ट टू बी अ बॉडी बिल्डर ना, बॉडी बिल्डिंग इज अ स्पोर्ट, सो उसके लिए आपको अलग टाइप की डाइट करनी पड़ेगी. आई एम नॉट अ बॉडी बिल्डर. मुझे नहीं चाहिए कि यार मेरे बाइसेप्स इतने इंच होने चाहिए, मेरे शोल्डर जितना हो चाहिए, लेग्स जितना हो चाहिए. मेरे को एक डिसेंट फिट बॉडी चाहिए, प्रेजेंटेबल एंड यू डोंट हैव इंजरीज बिकॉज यू आर एन एथलीट. इफ यू वॉन्ट टू गेट योर सेल्फ यू नो कॉल्ड टू बी एन एथलीट, यू हैव टू लुक लाइक वन. यू नीड अ लिटिल बिट ऑफ एंड्योर एंड स्टैमिना. तो मैंने उस टाइप की बॉडी बनाई है. एंड चीट मील्स तो मैं भी करता हूँ लाइक एवरी वीकेंड आई ईट पाव भाजी सेव एंड डोसा. सो मंडे टू फ्राइडे इज डिसिप्लिन, सैटरडे संडे इज चीट. And still I have six packs and decent body, so you can maintain me. That is nice. That is amazing. So guys, I hope you have the answer right now. Ab next time jab milenge tab aapki body bani hui chahiye jaise Venom bhai ne banaya hai. So I hope you guys enjoyed. And abhi kuch der baad aur fan interaction wagera karenge. Now over to Ocean. Bhai sab theek hai? Are bahut jyada. बहुत ज्यादा. टॉकिंग अबाउट फिटनेस, टॉकिंग अबाउट ऑल दिस. अरे अंकित ने सीखा किससे? उनके ट्रेनर से, मतलब मुझसे नहीं वैसे. लेकिन मैं एक सीरियस सवाल पूछा जी. फॉर अ गेमर, अ लॉट ऑफ पीपल थिंक अरे यार यू जस्ट सिटिंग देयर, यू जस्ट टॉकिंग अबाउट टॉकिंग टू ईच अदर, यू जस्ट प्लेइंग. एग्जैक्टली. हाउ इंपॉर्टेंट इज फिटनेस यार, मेंटल फिटनेस, फिजिकल फिटनेस? या सो दिस इज वन ऑफ द थिंग्स राइट. व्हेन यू आर प्लेइंग वीडियो गेम्स ना, हर कोई सोचता है कि फिटनेस कम्स ओनली एट वन एस्पेक्ट, दैट इज कि आपका फिजिकली आप कितना फिट एंड ऑल. बट गेमर्स गो थ्रू अ लॉट ऑफ मेंटल प्रेशर. इफ यू आर प्लेइंग इन अ टीम, आप उस टीम में कितना अच्छा खेलते हो उस चीज का प्रेशर. इफ यू आर प्लेइंग सोलो, आप सोलो कितना अच्छा खेलते हो उस चीज का प्रेशर. इफ देयर इज अ टूर्नामेंट गोइंग ऑन, उस टूर्नामेंट में आप कितना अच्छा परफॉर्म करोगे. अगर नहीं किए क्या पता टीम से निकल जाओ, उन चीजों का प्रेशर. जस्ट लाइक इन क्रिकेट एज वेल राइट, यू नो वो प्रेशर आता ही आता है. दैट शोज ऑन द मेंटालिटी ऑफ अ प्लेयर, वो किस तरीके से उस प्रेशर को हैंडल करता है. हर किसी के पास एक डिफरेंट डिफरेंट एस्पेक्ट होता है उस प्रेशर को हैंडल करने का. बट वंस अगेन इफ यू टॉक अबाउट द एंटायर गेम प्लान जो कि एक बंदा बना करके रखता है अपने लिए, दे नीड इट फॉर देमसेल्व्स. और प्रेशर इस समय अगर आप बात कर रहे हैं ना, मुझे लगता है ब्लू टीम के ऊपर बहुत आने वाला है. बहुत प्रेशर है यार. रिटायर्ड आउट ऑन 35 ऑफ 19
Raka. Jonathan, 45 or 22, he was just going for every shot. Ketan, the only disappointment, out for two, brilliantly bowled by the young man Ujjwal. Then Venom retired hurt on 10. Ghatak and Gunshot. Gunshot didn't get a ball to face because Ghatak was just going after Shakshi, yeah. Unfortunately. 134 for one. This is huge. Blue team did not sound confident, yaar. This is insane. 134. मतलब आपका 13.5 का रिक्वायर्ड रन रेट आने वाला है अगर आपको बनाने हैं रन. मुझे नहीं लगता कि देखिए बिल्कुल आसान नहीं होगा. इतने T20 में बनते हैं कभी कभी. जोकर खेल सकता हूँ उनके लिए. वो बिल्ली मासी, हाँ. वो बीच का बंदर, हाँ. क्या बोलते हैं वो सब चीजें बोलते हो ना, हाँ. पंजाब में हम लोग बिल्ली मासी बोलते हैं. गुड़गांव में मैंने सुना बीच का बंदर. आप कह रहे हो जोकर, हाँ. एक ओवर नहीं ना. नहीं यार वो तो फिर ऐसे वन साइडेड आपके लिए बहुत हो जाएगा. आप ऑब्वियसली ठीक है. ओके तो छोड़ तो छोड़. लेट्स जस्ट गेट स्ट्रेट इनटू इट नो बिकॉज 135 टू गेट. यस दे आर नॉट टू कॉन्फिडेंट लेकिन अंडरडॉग्स तो है. लेट्स ट्राई एंड गेट दिस शो ऑन द रोड. सेकंड इनिंग्स. Second innings is coming your way, ladies and boys and girls. अभी थोड़ी देर में हमारे भी सामने आने वाली है और उसी के साथ साथ वो जो मजा है ना वो दुगना होगा क्योंकि चेज इट्स गोना बी ऑन बिकॉज इट्स गेम ऑन. ऑलराइट ब्लू टीम गेट सेट. योर इनिंग्स इज सेट टू गो. गेट योर टू ओपनर्स आउट इन द सेंटर. लेट्स जस्ट टेक अ लुक एट द ब्लू टीम एज वेल. ब्लू टीम आउट टू द सेंटर. इट्स अ साइड दैट एक्चुअली इज पैक्ड विद टैलेंट. यू गॉट गाइस लाइक उज्जवल, यू गॉट the captain Techno as well. He went for a lot of runs when he was bowling, so he'll want to come back and score some runs with the bat. Yeah, ye to ek mauka hai yaar to have a bit of fun, to also show that hey you're playing other sport na. Definitely we got two Ujjwals. Jaise ki ek ki aapne baat kari, ek ne to wicket bhi nikali thi, so we'll have to see you know wo bat se kitna acha yahan par bolte hain. Shakshi, are I was watching her earlier. Oh yeah, she can actually bat. Oh. I'm not even joking, she's a lefty. All right. And so a little bit extra, you know, soft corner. You as well, exactly. Yeah, I know. But she was actually batting pretty well. If someone gives her some short bowling, I think she's going to... Short length, you're saying, like she can actually just raise the bar. Yeah, so I think we can we'll see a few shots Gamer there. Fleet se meri thodi expectations hai. Rachit ki baat humne kari hai. We'll see what happens. Part 2 pe zyada expectation hai. बहुत ज्यादा एक्सपेक्टेशन है. बट यही बात आती है. अभी फाटू ने भी बोला कि हम तो देखिए अपने कीबोर्ड माउस के साथ खेलते रहते हैं. अब देखना ये है कि यहाँ पर वो किस तरीके से खेलते हैं. ये एक इनिंग्स, अगले 10 ओवर, कुछ 45 मिनट के आसपास का समय आपके लिए बहुत सारी चीजें बना सकता है, बहुत सारी चीजें बिगाड़ सकता है. तो आपको देख करके परख करके चलना है. अगर सब सही हुआ देन वी विल सी व्हाट हैपेंस. Yeah, it's going to be interesting. You know, the other topic I think a lot of people want to know, right? I mean, now esports in the Asian Games, we're going to see it possibly in the Olympics soon as well. Sorry. There's a lot of talk about why. You want to just talk about that a little bit, Ocean? What is so special about esports for guys who are on the fence, not quite understanding why it's such a good sport? I mean, if we talk about esports, right? Esports doesn't, जैसे अगर sports की बात करते, एक game नहीं है, cricket आता है, football आता है, there are different games coming up. So esports also constitutes of various things. जहाँ पर sports आपका physical fitness के हिसाब से देखता होता है, esports judges you on the basis of your reflexes. Yeah. And you're an F1 fan, right? Yeah. So F1 के अंदर भी जब हम बात करते हैं, reflexes आते हैं, how you know quickly you're controlling yourself. First person shooting. Exactly. So वहीं पर वैसे जैसे FPS की बात करें, FPS में भी it just comes down to your reflexes, your understanding, your mindset, your skills, your focus, your dedication, so many things. लेकिन वो सारी चीजें एंड टीम वर्क वो ही सारी चीजें यहां पर भी चाहिए. सो आई बिलीव वी आर डेफिनेटली गोना बी रेडी क्योंकि इस ट्रॉफी और इस ट्रॉफी के लिए ही ये सारी की सारी जंग है. देवियों सज्जनों, ऑलराइट गाइस, ब्लू टीम ऑल सेट, रेड टीम सीम सेट. लॉल्स इज गेटिंग सम ग्रेट पिक्चर्स टेकन. आई थिंक अ लॉट ऑफ पीपल इंस्टाग्राम पे डालेंगे. देख इंस्टाग्राम पे तो आज रेड बुल एंड ईच एंड एवरी वन ऑफ दीस गाइस आर गोना बी स्प्लैश्ड across everywhere because it's that sort of day. Yeah, exactly. The weather is great, great lighting. वो जो golden hour है ना वो भी आ रहा है अभी. हाँ, उसमें तो और अच्छी फोटोज आती हैं. ऐसा ना करना कोई जल्दी आउट हो गए वहां जा रहे सिर्फ फोटो खिंचाने के लिए, वो सब बात की बात है. बट वेल सी दो, अभी के लिए टीम ब्लू दे हैव टू चेज अ मैसिव मैसिव स्कोर ऑफ 135 इज व्हाट द टारगेट इज. ऑलराइट टेक्नो, यू गाइस रेडी? टेक्नो ऑल सेट, आर यू गाइस रेडी? हेड आउट. Let's get this. All right, innings ये going. Practices चल रही हैं अभी, हल्की फुल्की practices चल रही हैं. But बात ही आती है कि at the end कितना ज़्यादा ये लोग उस pressure को handle कर पाएंगे because this ये अभी नहीं तो कभी नहीं वाला scenario इनके लिए क्योंकि ये इतिहास है. Red Bull MEO के इस संस्करण में अगर हम लोग बात करें, खेला जा रहा है cricket और ये ऐसा नहीं है कि सिर्फ one second जैसे games की हम बात करें, this is an actual sport. और उसी के अराउंड सब चीजें रहने वाली हैं. सो जस्ट मेक श्योर इफ यू गाइस आर अराउंड, व्हाट इज इट, अंधेरी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स, इफ यू गाइस अराउंड हियर आ जाइए. दिस इज एन एक्सपीरियंस टू जस्ट नो लिव. अंधेरी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स गेट 2, गाइस गेट इन हियर. आल्सो हिट अस
Like, share, subscribe on YouTube because this is one of the most fun days you will have right here. It is game on. Yeah. And it has been so special, yeah. I mean, for me, you know, I've said it before already today, but just to see a bunch of these guys come out here, explore a new sport. They don't play too much on-field sport, a lot of these guys. Some of them do. Guys like Jonathan love football and all that. Yeah, exactly. There's several others that don't get this opportunity too often. So to get some of India's best gamers on one platform, non-gaming platform, to me, that's awesome. It's a non-gaming but an sport platform exactly. Non-gaming athlete platform. Yeah, exactly. और ये सब तैयार है. मुझे लग रहा है टीम रेड के सारे प्लेयर्स तो अभी ऑन फील्ड आ ही चुके हैं. रेगुलर डिस्कशन चल रही हैं थोड़ी इधर उधर. बाकी बीच में फैन मूवमेंट्स होते हुए फाटू के फैंस आ चुके हैं. फाटू के फैंस ने फाटू को पकड़ लिया अभी के लिए. एंड फाटू इज जस्ट यू नो ही इज नाउ ही इज जस्ट गोइंग फॉर द रेड बुल. और अब ही विल बी रेडी to get on the field as well, I'm pretty sure. Remember my prediction. I said Zaya is going to pick up one wicket. Yeah, you definitely... He was practicing quietly there. I got you. Let's see. It's coming. It's definitely a wicket in for her. What if she goes for the first over or yahi team blue quick? I was just going to say, I think she should bowl the first over because it's slow starting. Bhi hai. So I actually think she bowls the first over. It's a good strategy for the red team. But I believe Ghatak, Ketan, Jonathan, Ankit, inhone kuch alag strategy already bana rakhi hai. Guys, I'm trying to help you out here. I'm playing the coach's role. Give her the early overs. Put pressure on the opposition. Get the over out of the way. She'll give you a good over. I'm telling you. Catch-catch khelte hue is samay. Ghatak aur... They're not listening. Wo nahi sun rahe. Unke paas ek alag strategy hai. Unke paas ek alag se, main bol raha hu, wo sone ki murgi hai. They don't know the secret chat we've had on the side. Whereas yeah, exactly. I was just like quietly confident saying, yeah, I got this. Khair. अगली बार की बात करी जाए तो वहाँ पर टीम ब्लू के खिलाड़ी आप देख रहे थे तैयार वो भी हो रहे हैं फील्ड पर आने के लिए. फाटू जो कि इनके लिए वो इक्का बन सकते हैं वो तैयार हैं लेकिन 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 फील्ड पे काफ़ी सारे लोग भी आ रहे हैं. टेक्नो के साथ का सपोर्ट आप देखिए एक अच्छा सपोर्ट टेक्नो के साथ आ चुका है. दीज आर कूल मोमेंट्स यार फॉर यू नो चेरिश यू नो यू टॉक अबाउट यंग फैंस कमिंग इनटू स्पोर्ट यू नो वांटिंग पिक्चर्स विद सम ऑफ द आइडल्स. It's really cool to see that for this generation, this young generation. हमारे मित्र हैं विवेक, वो भी भागते हुए आ रहे हैं. It's amazing. आपको भी फोटो चाहिए क्या विवेक? विवेक, इधर भी आ जाओ यार. Oh, I love it. His little ones, your little ones, superb. Fatu, enough practice, यार, आ जाओ. All right, guys, time to get this game on. Red team trying to protect 134. 135 to get Fatu and Techno to open the batting. जानना चाहता हूँ. Suppose मान लीजिए अभी पहली innings नहीं हुई है. हाँ. जो हो चुके हैं, so I believe still आप थोड़ा biased होंगे answer में. हाँ. But मान लीजिए अगर पहली innings नहीं हुई है, अगर आपको जैसे-जैसे team दिखाई जाती, तो आप किस team की तरफ जाना prefer करते हैं? Red और blue? I would say red. I mean, coming in, we saw them practicing when I was practicing with them as well. हाँ. I just thought the red team had a little more depth. लेकिन I didn't expect Ketan not to score runs and I didn't expect runs to come from Raka that much. So for me, actually, those are good surprises. And obviously, towards the back end of that innings, Ghatak's innings was solid, yeah. Ah, that definitely was. That definitely was, you know, incredible. Just tarike se khela inhone. Ghatak ka wo, Ghatak ke liye wo aakhri over, wo kafi zyada masaledar tha. Unko kafi zyada pasand aaya. Definitely, unki team ko kafi zyada pasand aaya. Aur at the end, yehi matter karta hai. Kaise aapki team, aapke teammates khel rahe hain is pure scenario mein. Arre, I'm going to say, watch out for Gunshot also. Gunshot's bowling is Top class. हाँ, आज गनशॉट ने प्रैक्टिस सेशंस में भी काफी आउट किए हैं। He used to play a lot of cricket, यार. I think he is going to be one to watch for sure. देखते हैं, लेकिन देवी और सज्जनों, अब इन्हीं सब बातों के साथ मुझे लगता है हमारी अगली इनिंग्स की शुरुआत होने वाली है. हमारे बल्लेबाज उज्ज्वल कप्तान स्वयं आ चुके हैं. ये मुझे उन समयों की याद दिलाता है, देखिए जब यू नो ओपनिंग करते होते थे, आई गेस वीरेंद्र सहवाग, गौतम गंभीर, वो सारे सिनेरियोज रहते थे. दूसरी साइड पर फाटू थोड़ी बहुत स्ट्रेचिंग करते हुए. Alright guys, should we get the countdown going again? I believe we should if there is, otherwise ऐसे भी चालू कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात. But team red is ready. Alright, team red, उनका hurdle बन रहा है. These are the guys that you should see. Let's get this show on the road. In 10, should we get that countdown going? We definitely are going. What? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. It's game on. These guys are ready. Umpire is ready. Bowling team is ready. Batting team is ready. Quick moment for an umpire selfie as well. I love that. Gotta love it.
You know, there was a moment like this where Kaka, the Brazilian football, got given a yellow card and then the referee came in. Yeah, exactly. I like that moment. Well done, umpire Sujit. I like that. Good stuff. Huge shout out to our umpires. Both are insane, to be honest. Huge shout out to them. Ajay sir, Sujit sir, solid. Great job so far. Amazing people. No LBWs, even better. I like that. No run outs ke liye third umpire abhi tak. Aha. Hum to hai na third umpire, no problem. Hum hi out. Hum denge sir, don't worry. Jo hume cheepe nahi karega usko out. Haan. Khair. All right. It will be Ketan to bowl the first over. It will be the captain on strike, Techno. Ketan. Chasing 135. Fatu and Techno. इस बार गेंद से कोई ना कोई जलवा दिखाना पड़ेगा इनको. K18, केतन तैयार हैं पहली गेंद कराने के लिए. खैर इस समय आप देख सकते हैं टीम रेड वर्सेस टीम ब्लू. और अगर आप नए हैं सब्सक्राइब जरूर कीजिए गेम ऑन चैनल. पहली गेंद काफी बेहतरीन थी केतन की. ऐसी गेंदें चाहिए टीम रेड को अगर एक बड़ी जीत चाहिए और वो बड़ी जीत उनको मिलनी चाहिए. अगली गेंद आती हुई एक अच्छी गेंद है लेकिन उसको हवा में उछाल दिया गया और ये गेंद है जो कि टीम ब्लू को चाहिए. एक अच्छा छह. व्हाट अ स्टार्ट, व्हाट अ स्टार्ट टेक्नो. कैप्टन फैंटास्टिक इन द फर्स्ट ओवर. सेकंड बॉल ओवर द बॉलर्स हेड. अच्छा छह रन इनटू द रेड बुल कैनोपी. दैट शुड बी 8 यार, दैट शुड बी 8. यू हिट दैट कैनोपी, इट शुड बी 8. खैर केतन के लिए देखना यह है कि अगला कैसे करते हैं लेकिन वहीं पर सिंगल की मांग है और वो सिंगल मिल भी जाएगा. फाटू स्ट्राइक पर. स्मार्ट बॉलिंग केतन, स्मार्ट बॉलिंग यार. आई लाइक द चेंज अप. यस आई लाइक द चेंज अप, दैट वाज गुड. बट ये वो जनाब है जिनको सब देखना चाहते हैं. फाटू के लिए कैन वी हैव सम चीयर्स फॉर फाटू फ्रॉम टीम ब्लू साइड. कॉशियस स्टार्ट, कॉशियस स्टार्ट. रन तो आ गया सिंगल. इस उस पर कुछ नहीं आया है. हाँ नहीं मतलब 7 for no loss. रन्स हैव कम, अर्ली रन्स हैव कम. 4 balls. Oh, well played. Two there. No. Just the one. अभी के लिए. Fatu Singh, chill, yaar. I got this. अभी के लिए. Play it slow. एक और सिंगल. Keep my calm. बिल्कुल. Look at him warming up even while batting. I like it. आखिरी गेंद इस ओवर की. केतन ऐसा लगता है केतन बखूबी 2 ओवर ही करवाएंगे ये पक्की बात है. हालांकि कोई रन नहीं मतलब स्ट्राइक जाएगी Fatu के पास. पहला ओवर समाप्त 8 बिना किसी नुकसान के. That's a decent over, yaar. It's a better over than the red team had in the first over. So for me already. I think I'm going to give that. Where is our blue ball gone? Yeah, I'm going to give that to team blue. आपकी नीली गेंद मुझे लगता है आपने वहाँ पर ही गिर दी थी जब आप Fatu को दे रहे थे कैच के लिए और वो वहीं रह गए. Correct, correct. ये लाल ले लीजिए आप अभी. आप मुझे लगता है ये येलो बॉल तो ब्लू हो गया. ये येलो बॉल ब्लू हो चुकी है. ठीक है. So 8 for no loss. Techno getting them the first 6 of the innings. Fatu on strike now. Who's going to bowl it? I think it might be Venom. कप्तान. कप्तान के विपरीत आ सकते हैं जब थोड़ी देर में अगर टेक्नो स्ट्राइक पर आते हैं. हालांकि Fatu के विपरीत है. पहली गेंद थोड़ी शॉर्ट पर थी हालांकि कोशिश अच्छी थी लेकिन नॉट आउट. घातक इस समय DRS करने की कोशिश कर रहे थे धोनी रिव्यू. हाँ स्टंप करने की कोशिश कर रहे थे हालांकि थोड़ा सा पीछे रह गए तो वो हो नहीं पाया जो चाहिए था. पर खैर 8 for no loss. टेक्नो अगर टेक्नो स्ट्राइक पे आ जाते हैं तो इट विल बी अ नाइस बैटल. आई लाइक, आई एम गोइंग टू सी दैट. कैप्टन वर्सेस कैप्टन, कैप्टन वर्सेस कैप्टन. अगली गेंद शॉर्ट. वेल बॉल, सिंगल सिंगल सिंगल. हियर वी गो. ओह वेल फील्डेड यार. ओ हो सॉलिड गन शॉट. अब आती है बारी जो सबको देखना है. कप्तान बनाम कप्तान अंकित. हियर वी गो. वेनम पंत और उज्जवल टेक्नो चौरसिया. रेड बुल्स फाइनेस्ट. एक दूसरे के विपरीत बिल्कुल रेड बुल्स फाइनेस्ट. एक अच्छी गेंद. ये अच्छी गेंद है, ये अच्छी गेंद है. I like this thought, pushing it wider, making him swing across the line. I like it. हालांकि अब nice अंकित. ये क्या किया जाएगा? ये अच्छी गेंद है, लेकिन ये अच्छी गेंद टीम ब्लू के लिए. बाउंड्री six. एक अच्छी बाउंड्री. That's a six. It's already just past the line. को क्या कर दिया है आपने? खैर अरे ये हेलो ग्राफिक्स टीम. नहीं यू नो समथिंग वी डोंट नो. हेलो नहीं हेलो ग्राफिक्स टीम. अगर ऐसा हुआ है तो मुझे ही मैसेज कीजिए. Behave yourself, graphics team. एक और लेकिन ये विकेट. Oh, Jonathan. कैमरा फ्लिप कैसे करते हैं? That is the only catch of the match actually. But what a catch! What a catch! रेड के कप्तान अंकित लेकर के जाते हुए उज्जवल को और वो कैच आया जोनाथन के नाम. अरे दैट इज अ कैच, दैट इज अ प्रॉपर कैच. जोनाथन टेक अ बाउ मैन, दैट इज टॉप नॉच.
That's how you take a catch. ऐसा पता है मैंने बहुत बार आईपीएल में होते देखा, एक बॉल पहले 6 रन जाते हैं और अगले पे विकेट जाती है, कैच होते हैं, कुछ होते हैं, ऐसे बहुत बार देखा और देखा है डेथ ओवर्स के टाइम पे. लेकिन पिछले इनिंग्स में we saw that happen many times, just the catch didn't happen. So catches go up in the air. उसकी बात अगर ना करी जाए देखो बहुत अच्छा रहेगा. उसकी बात अगर believe sorry blue को भी बैटिंग करनी है, क्यों कर रहा है ऐसा? Sorry यार, sorry, forget it. Catches don't win matches, huh? Batting wins matches, don't worry. Forget that. Forget it. Blue team is still deciding 30 seconds guys. 30 seconds में आपके प्लेयर को आना है, किसी को भी बैट पकड़ा के दे दीजिए. लोल जा रहे हैं मुझे लग रहा है जी. लोल जगले खिलाड़ी. We put some pressure on them. ठीक है. Fatu's having a few words with him. Fatu, what are you telling him? कुछ तो बात कर रहे हैं लेकिन वो बात क्या है वो नहीं पता. Lols bhai, let's go. This is the place to be, guys. Anyone in the area? The Andheri Sports Complex, walk into gate 2. We're having plenty of fun. And subscribe on the Red Bull Game On channel as well on YouTube. This has been epic. Oh, inside edge. Ek hi hai, ek hi hai, ek hi hai, ek hi hai. It's fine, it's fine. Just one. Good start from Ankit. I think he might bowl another over. Yeah, I think these are the two guys. Mujhe lagta hai Ketan aur Ankit ko ye overs milenge. Agle do overs karane ki agar baat hui to. So I think that over for me goes to... The red team. रन की बात करें देखिए 15-16 पे एक दो ओवर के बाद ये जो पहला नुकसान हुआ ये काफी भारी नुकसान था. Yeah. Now, another good bowler, yeah, Sai Kumar. He was bowling well in practice. He was practicing a lot. He said Hyderabad में हाँ क्रिकेट ज़्यादा खेलते हैं. जी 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 जी. So I think Sai Kumar is confident. Lols, let's see a few sixes, yeah. Come on. Team Blue को चाहिए भी वो कुछ 6 रन अगर उनके पास आ जाए देखिए बढ़िया रहेगा. हालांकि साई कुमार अच्छी गेंद है. ये बेहतरीन गेंद थी साई कुमार, ये बेहतरीन गेंद थी. आई थिंक दे नीड टू गेट Fatu ऑन स्ट्राइक. सिंगल ले लो. देखिए ऐसे आप डॉट बॉल्स नहीं खेल सकते हैं. आप अगर डॉट बॉल्स जा रहे हैं तो आप रन नहीं बना रहे हैं. ये भी अच्छी गेंद थी हालांकि पीछे की तरफ को गई. एक ही एक ही ये ठीक है, ये ठीक है, अच्छा स्ट्रेटजी है. गेट Fatu ऑन स्ट्राइक, ये ठीक है अभी. ओके आई एम प्रेडिक्टिंग 6 इस गेंद पे. 6 मुझे नहीं लगता. मुझे लग रहा है साई कुमार ने देखिए जैसे 2 गेंदे करे ना मुझे लग रहा है आउट भी हो सकता है. नहीं आउट तो नहीं, आइदर सिंगल और 6. टीम रेड है तो स्ट्रांग, काफी स्ट्रांग है. पर खैर अगली गेंद देखा देखा बाउंड्री. ओ वेल फील्डेड, वेल फील्डेड यार. केतन सॉलिड. खैर यू नो व्हाट, फील्डिंग कुड विन देम द मैच यार. Definitely. Team Red is strong in that aspect. As compared to Team Blue right now. Forget the batting, forget the bowling. Fielding में तो they're turning the match on. देखते हैं क्या होता है इस वाले में. ये अच्छा है, अरे ये अच्छा है, ये दो, अच्छा दो, है दो, लेकिन ये दो, भाग, आ गया नीचे गेंद जो कि चाहिए था. दो तो मिला, दो तो मिला. एक्चुअली एक ही लेना था. मैं जानना चाहता हूँ प्लेयर्स की क्या बातचीत चल रही है, अगर कुछ ऐसी चल रही है आपस में. यूजुअली वी टॉक अबाउट लंच डिनर मिड सेशन पे अगर हम दो लोग बैटिंग कर रहे हैं जी. इफ इट्स गोइंग वेल नाउ वी एक्चुअली डोंट टॉक अबाउट क्रिकेट. हाँ बाकी बातें हाँ. लेकिन अगर प्रेशर वाली बात छोड़ दो, कोई नया बैट्समैन आते हैं तो फिर वी यूजुअली हैव अ चैट अबाउट यू नो समथिंग, व्हाट इज द बॉल डूइंग, व्हाट्स द बॉलर ट्राइंग टू डू. वेल प्लेड, वेल प्लेड. सो दैट्स जनरली व्हेन वी आर बैटिंग एंड देयर इज अ न्यू बैट्समैन हु अराइव्स एट द क्रीज. लाइक इफ आई एम गोइंग इन टू बैट आई नॉर्मली विल आस्क द अदर गाय चलो व्हाट्स हैपनिंग, व्हाट्स ही ट्राइंग टू बॉल, इज ही बॉलिंग इन स्विंग आउट स्विंग, ये सब. लेकिन अगर पार्टनरशिप ठीक चल रहा है ना. ओ 6 6 6. अरे यार ये दिक्कत तो सिर्फ नेट ने दी है, ये दिक्कत नेट ने दी है जनाब. ऐसी होनी नहीं चाहिए थी Fatu. वो तो दैट शुड हैव गॉन ऑल द वे. एंड व्हाट वी विल गो टू इज आदर्श. आदर्श हु डू यू हैव विद यू यार, टेक इट अवे. सो आई हैव टीबून विद मी. एंड हेलो टीबून जी, मैं आपसे पूछना चाहूंगा आपके टीम में आपका बेटा अभी खेल रहा है, मैदान में है, क्या लगता है वो जल्दी जल्दी ये रन पूरे कर पाएगा? यार हो जाएगा यार, मतलब इधर को जो पिच मेरे हिसाब से लग रहा है कि यार हम कम बैक कर सकते हैं. okay. अभी एक स्ट्रैटेजी है वो फॉलो कर रहे हैं. हाँ. उज्जवल भाई को बोले थे कि 1-2 6 मारे वो हो चुका. हाँ. है अभी मेरा बेटा जो है और 6 6 मारने वाला है. ओके उसने बोला है, अब देखते हैं क्या मसला है. ओके एंड सामने वाले की बॉलिंग लाइनअप आपको सही लग रही है? बहुत इजी लग, अबे बहुत इजी लग रहा है मेरे हिसाब से. मेरे हिसाब से इजीली हम कम बैक कर सकते हैं. ओके ग्रेट, चलो अभी हम लोग भेजते हैं ओशन जी की तरफ में एंड गेम देखते हैं. आई थिंक दिस इज द ओवर गाइस. ये ही है आदर्श. गन शॉट इज बीन रियली गुड टू वॉच. Oh, six.
play it over and over again. Subscribe, like, and share us just for that moment right here on Red Bull Game On. That is unbelievable. Oh my God, I want to see that again. I want to see that moment again. Kya behtareen moment tha, dekhiye. Ye ek bar ke liye laga boundary gayi. Lekin aisa hua nahi, ye gayi upar. I niche ek tappa raka pese aur K18 ne bola is bar galti nahi. One pitch, one hand, nahi. One tap, one hand. One player, one hand. Why not? Take it. Unbelievable. Guys, well done. Ketan, solid. Well done. Raka, unbelievable stuff. That is what Game On is all about. Amazing! That's what Game On is about. Agar iska reaction capture hua hai, jo ki hua hai, toh fir toh matlab bahut behtareen tha. Yeah. Agree. अब ये, तो प्रेशर है ये, ये यहाँ पे हो रहा है असली आईपीएल एक्चुअली मैं बता रहा हूँ यहाँ पे आईपीएल ये आईपीएल परफॉर्मेंस आपने आपको ही पता कैसे होता है लेकिन अगली गेंद ये गेंद तो बेहतरीन थी उज्जवल के द्वारा ये खिलाड़ी गेंदबाजी में भी अच्छा बल्लेबाजी में कहर एमईओ के रनर अप है तो यही मिलते हैं कहर है कहर एमईओज रनर अप उज्जवल लॉन्चेस हिज फर्स्ट बॉल फॉर सिक्स आई लव दैट दैट इज व्हाट वी आर अबाउट हियर गुड स्टफ फ्रॉम उज्जवल Let's watch that again. देखिए. Oh, straight over the ball. ये काफी अच्छा था. एक और यार. खैर. अगली गेंद. एक और नहीं. इस बार तो राका के हाथ में गई और उन्होंने बोल दिया नहीं ये तो मेरी तरफ से कैच है. They are not dropping catches. तीन opportunities. तीनों ले लिया. This is where the match is being won. All the wickets falling to some unbelievable fielding. Exceptional stuff. Team Red was earthquake in their batting and a tsunami in their bowling. If you think about it, Raka safe pair of hands. I think they put their best fielders also straight. They've got their best fielders. You know, if you think about it, smart captains make good decisions in terms of where they place their fielders. Yeah. You've got Ketan on one side, Raka on the other side, both combined to take a catch. Now, Rachit, Ocean has a few words for you. Rachit, oh short, yeah. ये अच्छा है रचित ये अच्छा है रचित मैं तो अब यही बोलूंगा ये अच्छा है रचित ये ऐसे शॉट्स हैं जो कि टीम ब्लू को चाहिए हालांकि काफी पीछे रह चुके हैं अगर आप बात करें चौथा ओवर लाइक तीसरा ओवर खत्म होने वाला है आखिरी गेंद है 33 विकेट के नुकसान पे है देखते हैं आखिरी गेंद कैसे होता है रचित डोंट वरी आई नो चार गेंद है आई नो व्हिच होटल ओशन इज स्टेइंग इन व्हिच रूम आल्सो यू कैन टेक केयर ऑफ इट आफ्टर बट राइट नाउ यू नीड टू विन दिस बैटल रचित Rachit, Rachit, ये ओवर महंगा है ये ओवर महंगा है ये ओवर टीम रेड ने एक भार डाल के रख दिया इस ओवर में और टीम ब्लू ओशन आई एम लीविंग दैट टू यू यू वांट टू से एनी वर्ड्स टू रचित एज ही वॉक्स ऑफ रचित अब तो मैं ही तुम्हें देखूंगा अब तुम मुझे मत देखना बाद में मैं ही देखूंगा तुम्हें 50 रन भी नहीं मार रहे ओह गनशॉट ये रिप्ले तो मुझे नहीं लगता रचित कभी वापस से देखना चाहेंगे गनशॉट ही मार रहे हैं इस ओवर में ओह वाओ ब्यूटीफुल डिलीवरी रचित तो कैजुअली ऐसे बैट स्विंग कर रहे थे पार्क में घूमने आए होते हैं देयर इन ट्रबल यार देयर इन ट्रबल फोर ओवर्स 30 for 4 ट्रबल प्रॉपर ट्रबल रिमेंबर 8 प्लेयर्स पर टीम गेट हर इन द बॉल कम ऑन यस दिस इज व्हाट वी वांट टू सी कम ऑन ज़ाया दे नो की प्रेशर बहुत ज्यादा ऑलरेडी बन चुका है तो ज़ाया के ऊपर ये ओवर जा रहा है ज़ाया जस्ट यू रिमेंबर व्हाट वी टॉक्ड अबाउट ना वन विकेट Zaya, you remember our chat? Same thing. One wicket. Let's see. Lols unke against hai is samay. Lols. Again, Zaya. For the first ball. I'm backing Zaya. Ah, good start. Are yaar. Lekin. Ketan. Thodi mushkil hai. Are, Ketan cricketer hai, yaar. Thodi mushkil hai. Come on, Zaya. Same thing. Even further. Ugly gend. अरे नहीं चांस है लेकिन नहीं ये चांस बाउंड्री का है 6 रन गनशॉट्स गॉट सम फैंस इन द हाउस कोई ना आई लाइक इट नाइस वन ऑलराइट ज़ाया रीप्ले कमिंग फॉर यू गाइस एट होम या जस्ट टू शॉर्ट शी नीड्स टू बॉल इट अप देयर थोड़ा गुड लेंथ पर अगर फाइन लेंथ तक आ सके ना गेंद ज़ाया रिमेंबर योर प्रैक्टिस सेशंस शॉट पर मुश्किल होगी लेकिन अब देखते हैं ज़ाया के पास तीसरी गेंद उनकी अरे ऊपर डाल ये कैच के लिए राका तैयार नहीं थे आई एम टेलिंग यू नाइस रिमेंबर माय प्रेडिक्शन
बिल्कुल एक अभी भी गेंदे हैं, देखिए अभी भी गेंदे हैं। जाया, I predicted a wicket for you. तीन गेंदे बचे हैं, तीन गेंदे बचे हैं। फ्लीट जाएंगे अगर अभी गए तो देखते हैं क्या फ्लीट जाएंगे। क्या ये गेंद विकेट के लिए है? टॉस इट अप, टॉस इट अप। ये गेंद वाइड के लिए है। और आगे, और आगे, और आगे। खैर वाइड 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 वाइड। और आगे अगली गेंद, एक अच्छी गेंद। ओहो, सिक्स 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 सिक्स। ओह रका, अरे अरे, ओह रका, दैट इज इट, दे गॉट द जॉब डन। Oh, nice Raka! Nice can I please get a pat on the back? Yeah, nice prediction one. Ke liye. Aise, aise, thank aise. You. Oh, Raka, that was special. In Red Bull scene. That was superb to watch. What a catch, Raka! Fielder of the day, yaar. Fielder of the day. Could be MVP, Zaya. Zaya, prediction? Zaya, take a bow. Prediction, okay now? Solid, unbelievable. Oh my God. See, we've been talking about it. We've been looking at strategies. Thanks, guys. I'll take a bow for my prediction for the day. Thanks. Thank you, sir. ये था। Zaya, you owe me that. यहाँ से लेकर के वहाँ तक synergy बैठी है fit. ये था। अरे, अब आ चुके हैं हमारे T-Bone भाई। Let's go, T-Bone. Lefties Club has arrived. T-Bone Jord. One for the Lefties Club. Oh, well bowled again. Well bowled again. Catch! Oh my God! Two wickets in two. Zaya on a roll. Red team on a roll. Two in a row. Two this, in a row. This is game on. This is game on. Done and dusted. The red team. Full stop ban raha hai, janab. Ye lal full stop ban raha hai. T-Bone aaye, pehli gend kheli, aur ye pehli gend par hi. उन्होंने बोला मैं तो कैच कैच खेलूंगा और कैच कैच खेला है उन्होंने अंकित वैनम पंत के साथ। He picked the tallest fielder. Yes, for that catch. If anyone else was there, could have gone over the head. Venom, thank your parents, yaar. Your height helped you. That's all I'm gonna say. Genetics insane. Zaya. Zaya, two and two. 42 for six. 42 for six. Zaya, you have a hat-trick chance though, man. All right, Adarsh. I'm going to throw it your way. Who do you have for us? I think Fatu is somewhere there. Come on. Take it away, Adarsh. Take it away. Ready? Okay. So, Fatu is with us. Fatu. Okay. So, Fatu, aapke abhi papa, daddy, वो अभी ब्रह्मांड में है, क्या लग रहा है आपको, कैसा लग रहा है प्रदर्शन देख के भाई? एक तो इधर इधर नजरें मत, जल्दी बोलो भाई। एक तो हम क्या बोले, हमारी तरफ से कैचेस इतने छूटी, यहाँ पे देखो यार लंगूर बने पड़े सब उछल उछल के पकड़ रहे सारे भाई, किस्मत ही खराब है। T-Bone भाई की भी किस्मत खराब है। कोई बात नहीं, कोई जॉन्टी रोड जैसा पकड़ा भाई सब, क्या करे यार। कोई बात नहीं, अभी हम लोग देखते हैं कि बाकी प्लेयर्स क्या करते हैं एंड जल्दी से गेम की तरफ वापस से हम लोग अपना ध्यान देते हैं ओशन जी की तरफ एंड गेम फॉलो करते हैं। चलो या ओह माय गॉड, दिस वाज अमेजिंग मैन। दिस इज यू नो, आई एम जस्ट checking my feed because there are a few IPL teams that apparently are watching this. Zaya ke liye na, if we need fielders we've got them, if we need an extra bowler. Women's IPL is coming. Zaya, are you listening? Women's IPL 2023, yeah, you got it. Okay, insane, she's got it. Man, insane. Women's IPL, insane, remember stuff. She's right here. Zaya, I'm your manager, huh? Commission comes my way. Yeah, cool, thanks. Thoda sa mujhe aise matlab nahi hai, sorry. You have enough money, 90% unka, 10% aapka baaki bacha. Nice Rolex. Are aap stuff. Hello, ये कौन बोल को, हेलो क्या, बोल क्या, कौन रहा है? क्या कुछ नहीं है, कुछ नहीं है मेरे पास। बोल कौन, मेरी रोलेक्स मत दिखाओ। खैर यहीं पे इस समय अगर बात करी जाए लॉल्स और साक्षी, अब साक्षी को मुझे देखना है कि वो किस तरीके से जवाब दे। लास्ट विकेट है उनके पास, लास्ट विकेट पार्टनरशिप। इट हैज बीन अनाइलेशन, अनाइलेशन। लुक एट दैट, शी इज ऑन हर ड्रिंक यार, शी शुड गेट अ सेकंड ओवर। आई थिंक जाया को सेकंड ओवर दे दो, जाया को साथ के साथ अगला ओवर दे दीजिए प्लीज। क्या पता हैट्रिक हो जाए, I don't care. Two that overs back to back. Can be a change hat-trick. The rules, give it to her. Why not? Hat trick. We want to see the hat trick ball. We would love to see that hat trick happening. अगर कुछ भी नहीं हुआ तो मुझे नहीं लगता इतना कोई नुकसान होने वाला है टीम रेड को. Look at how chilled out they are. Yeah, they're properly just absolutely at ease in the heat of Mumbai. This is on a different level right now.
All thanks to Ankit, Jonathan Ghatak का batting, अगर आप बात करो राका का batting, Harnit का fielding, K18 राका का वो जुगलबंदी जो fielding पर चल रहा था, Zaya की bowling, Sai Kumar की bowling, everything's just going insane. One thing I want to talk about. Yeah. Score is 42 for 6. Shakshi's feeling the pressure there. Shakshi, come on, smile. Yeah, there we go. You know, 42 for 6. Remember what Jonathan scored? 45. Yes. Can they be all out? We talked about it. Under 45. Under one man score. That would be embarrassing. Ketan getting a nice stretch. Wow. Team physio. He's been on it. Gunshot. Wow, Ketu. Gunshot is the team bowler, all-rounder, physio, doctor. Wow, Ketu, bhai. Solid, yeah. Solid. Asli mazhe to zindagi mein Ketan ke hai. Arre, mujhe bhi chahiye stretching gunshot. Thanks, yaar. Match ke baad. Thank you. Adarsh, who do you have next? Yeah, going to send it your way. Conversations with? Okay. Okay, so T-Bone. T-Bone. Are you satisfied with your performance? I'm a bowler, yaar. I'm a bowler. मतलब अब क्या होने वाला आने वाले समय में जब आप मुझे लगा फर्स्ट बॉल ट्रायल बॉल होगा आप बोल रहे थे कुछ हवा ज्यादा चल रही है तो थोड़ा गलत जगह पे मारा उसका हाइट ज्यादा था ना इसलिए कूद के कैच किया उसने बट हाउ इज योर एक्सपीरियंस गोइंग सो फार लाइक लग रहा है कि आपकी टीम अभी कमबैक कर पाएगी क्योंकि अब 5 ओवर में करीब 90 रन बनाने हैं ऑलमोस्ट हो जाएगा भाई ऑब्वियसली लॉल्स भाई है अभी भी मारेंगे वो पूरा वो है कोई मसले की बात लेकिन विकेट्स का क्या करेंगे आप जो इतने विकेट्स एक ही काफी है वो भी नहीं है अलग बात है लेकिन एक ही बंदा काफी है जो एकदम से टर्न कर सकता है तो आपको अभी भी फेथ है गाइस ये अभी भी पॉजिटिव है कि इनकी टीम कमबैक कर सकती है यस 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 तो अभी टीम लेकिन थोड़ी सी तो मेरे को टेंस लग रही है नहीं कोई टेंस नहीं है सो गाइस आप देख सकते हैं कि काफी चिंता का माहौल बना हुआ है यहाँ पे थोड़ी सी है लेकिन हो जाएगा मेरे हिसाब से ओके वी हैव गेमर फ्लीट हम लोग रनर ले रहे हैं उनके लिए साक्षी जी के लिए तो टीबोन भाई रनिंग कर रहे हैं उनके लिए तो गाइस थोड़ा मस्ती होते हुए डगआउट में डू यू थिंक द कमबैक इज गोना हैपन हाँ ना अभी है लॉल्स भाई हैं साक्षी जी हैं कुछ भी हो सकता है क्रिकेट है खेल कभी भी कुछ भी हो सकता है और भाई ये है तो नहीं ना आसपास ओके भाई नेशनल लेवल प्लेयर उड़ उड़ के कैच पकड़ ले भाई ये हवा में उड़ उड़ भाई देख रहे हो क्या चलो तो अभी हम लोग जाएंगे दूसरे वाले डगआउट की तरफ एंड लेट्स गो बैक टू द होस्ट ओशन जी एंड सुहेल जी की तरफ जाते हैं हम लोग थैंक्स आदर्श दे स्टिल हैव होप यार Yes. I'll give them some Bro, points for that. Hope is a dangerous thing, but hope is all we have. Hope is very dangerous when you've got 1 wicket left in your 42 for 6 and you've got 5 overs to go. Yeah, I mean, you know what? Well done. Well Let's done. Ever the optimist. Apne, like, you know, Douglas Adams, Carl Sagan, like, you know about all these people, right? Have you ever Googled the answer to life, everything in this universe and all? The answer is 42. It just comes up. It is true. It is true. I was going to say the answer is usually 7. Everything in the universe happens in 7s apparently. 6 7s are? 42. Huh? 42 yeah. is the answer to everything in this universe. 42 and 6 there. Is there 6 exactly. 7s? Lekin. Wow. Life is happening. हमारे एक और सत्ते पे सत्ता खड़े जरूर हुए हैं उस फील्ड पर तो चलिए चलते हैं हमारे यूफो भाई के पास सो अभी हमारे साथ जुड़े हुए हैं आज के स्टार राका जोन तो राका जी कैसा लग रहा है आर यू सेटिस्फाइड विद योर परफॉर्मेंस आप पहले के टाइम पे बहुत क्रिकेट खेलते थे और अभी आपको एक और मौका मिला है वेरी सेटिस्फाइड मतलब टीम गेम है बिना टीम के नहीं होता टीम ने बूस्ट दिया और थोड़ा बोला कि हाँ कॉन्फिडेंस दिखाया तो अच्छा खेले सो अभी काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया है 5 ओवर में 42 रन एंड 6 विकेट्स गिरा दिए हैं वो दिए हैं हमने 42 रन इज्जत के लिए क्या बात है और अभी कुछ और अच्छे अच्छे बड़े बड़े प्लेयर्स खड़े हैं वो लोग स्ट्रेचिंग वगैरह कर रहे हैं थोड़ा सा सो डू यू थिंक वो 5 ओवर में 90 रन बना के कम बैक कर देंगे 50 भी नहीं बनने अरे रे ये तो मतलब एकदम तोड़म ताड़ी के मूड में आए हैं बट आर यू हैप्पी विथ योर टीम्स परफॉर्मेंस लाइक आपने जो सोचा था गेम में उतरने से पहले कि इतना रन अगर हम बना देंगे तो आज ये गेम हमारा होगा यस डेफिनेटली और एक हाईलाइट भी तो मिली रेड बुल गिव्स यू विंग कैच देखी नहीं अरे ये बात तो मैं एक और क्वेश्चन एक मेरे को जॉनथन जी चाहिए जॉनी कैन यू जॉइन मी फॉर अ सेकेंड थैंक यू सो जॉनथन गाइस लेट्स हैव अ हैंड फॉर जॉनथन सो जॉनथन हाउ वाज योर एक्सपीरियंस आपने ओपनिंग किया एंड आपका और आका का जो ओपनिंग था इट वाज लाइक बेंचमार्क सेट कर दिया आपने इतने रन बनाए मतलब यू गाइस हैड टू रिटायर फ्रॉम द गेम तो क्या कहना चाहोगे
सो वही प्लान था कि यू नो उतर के सिर्फ मारना है सबको, जो भी आएगा बॉलिंग पे उनको मारना है, एंड फील्डिंग पे तो अपनी टीम तो वन साइड इतने लंबे लंबे लोग हैं तो कैच तो मिस होने नहीं वाला. सो या आई गेस इनको एक और की विकेट दे देना चाहिए सबको, क्योंकि आई गेस बिजनेस जल्दी आउट हो गए. कोई ना. एंड आर यू हैप्पी विद द कॉन्सेप्ट दैट इज गोइंग अराउंड, लाइक सब क्रिएटर्स आए हैं, कैसा लग रहा है आपको लाइक द रेड बुल इवेंट ऑल टुगेदर, ऑल द क्रिएटर्स यू सी ऑनलाइन यूट्यूब पे जो भी रहते हैं, तो एक नया चीज़ देखने को मिल रहा है दर्शकों को भी. सो रेड बुल को यार बोलना का मतलब नेक्स्ट लेवल है रेड बुल, उन्होंने जो ये किया है क्रिकेट का, आई होप सो फुटबॉल का भी करेंगे क्योंकि आई लव फुटबॉल अलॉट. तो देखने को मिल सकता है आने वाले टाइम में कि जॉनथन क्या करने वाले हैं. अब हम लोग बढ़ते हैं सुहेल एंड ओशन जी की तरफ. थैंक यू सो मच जॉनथन फॉर जॉइनिंग अस, और देखते हैं कि आने वाले 5 ओवर में क्या होने वाला है. थैंक्स. 5 ओवर मुझे लगता है अभी हो जाएगा सब कुछ. पर खैर वो बात की बात है, क्या पता सच में 5 ओवर में चीजें बदल जाएं. बट शुड वी फाइंड आउट? लेट्स फाइंड आउट. लेट्स फाइंड आउट गाइस. लेट्स हिट द सेंटर अगेन. We've got 5 overs to go. Let's get the batsmen back on in the center. Actually, batters. Because one batswoman. Yes, exactly. We have the batters out here, and I believe batters are ready. जैसे हम देख सकते हैं, lols आ रहे हैं. Lols, please join us in the center. 42 for 6. Remember, Jonathan scored 45. Just get past that. Yes. और कुछ नहीं. ठीक है. Solid. I like it. Who's got the ball in hand? Red team, we need to see a second over for Zaya after that, huh? Just letting you know. Zaya ka hat-trick chance hai, team ka hat-trick hai. Team ka hat-trick agar hota to team ka hat-trick hai. Abhi to team hat-trick chance hai, lekin Zaya, tell them, next over. Have to. Done. We'll see though, abhi kya hota hai is wale over mein. Kya isi over mein kahani khatam hogi ya is over se ek alag kahani likhi ja sakti hai. Aapki screen ke upar wapas se aap dekh sakte hain jo scores chal rahe hain. 42 for 6. Lols. 16, 8 balls में साक्षी, उनको अभी obviously उन्हें start करना है अपना खाता खोलना. वहीं पर target 135 का था, 135. और जॉनथन की हमने बात करी थी, 45 उनका स्कोर था. क्या 45 के नीचे टीम ब्लू रह जाएगी या फिर उसके ऊपर जाएगी एज एन इंडिविजुअल? विल सी, विल गेट ऑल दीज आंसर्स राइट हियर राइट नाउ. वंस अगेन गाइस, अगर आप लोग नए हो इस चैनल के ऊपर, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए रेड बुल गेम ऑन चैनल को, कमेंट करके बताइए. ऑब्वियसली आप कहीं ना कहीं जा रहे हो कि टीम रेड जीत रही है, लेकिन कमेंट करके बताते रहिए इफ यू आर स्टिल सपोर्टिंग टीम ब्लू एज वेल. एंड वी आई बिलीव आर डेफिनेटली रेडी फॉर दिस वन एज वी आर लुकिंग फॉरवर्ड टू द गेम टू बिगिन. लेट्स गो गाइस. अंकित हैज द बॉल इन हैंड. लॉल्स ऑन स्ट्राइक. लास्ट विकेट फॉर दिस साइड. साक्षी इज गॉट अ बाय रनर फॉर हर. So I think it's going to be game of fleet to run for Sakshi. All right, oh. ab wo tuk tuk karke khelne wali baat aa chuki hai. Bowling, bowling. Is thoda sa ruk kar ke playing with them, yaar. Ankit, you're messing with their heads. Ye last wicket ho sakti hai. Dekhiye, ye last wicket ho sakti hai. Well played, yaar. Oh, into the dugout, into the dugout. Ek hi run hai, yaar. Mat kar. Well done, well done. I like that. अरे लेट हर बैट आल्सो यार. थैंक यू अंकित, वेल डन. गुड स्पोर्ट्समैनशिप यार, गुड स्पोर्ट्समैनशिप. थैंक यू. शी नीड्स टू बैट एटलीस्ट वन बॉल लेफ्टीज क्लब के लिए. लेट्स सी नाउ. ओके, स्कोर मूव्स टू 44. वन रन अवे फ्रॉम जॉनथन्स. ओ यार, दैट कुड हैव बीन आउट ट्वाइस बट दे लेट हिम स्लिप. जॉनथन, यू प्रीटी मच वन द मैच सिंगल हैंडेडली. Just letting you know. But I think Raka, you've done enough for MVP, yaar. Raka definitely deserves that MVP with the catch, with the batting. Ek hi, ek hi, ek hi le lo, yaar. Ek hi le. Arey, yaar. Arey, yaar. They're not going for the runs, though. No, they're not getting Sakshi to bat, yaar. Khair. Wo hat-trick chance bhi khatam ho gaya. Sakshi, tell them, yaar. Tell them you've been practicing. They don't have belief. No. Oh, this is a good one. भागना पड़ेगा, भागना पड़ेगा, भागना पड़ेगा. भागा है और सिंगल आया है अभी के लिए. साक्षी, साक्षी की बारी. वन बॉल लेफ्ट आई थिंक. मुझे पता नहीं क्यों लग रहा है साक्षी बैट उठा करके मारेगी और सीधा गेमर फ्लिट के मुंह पे बॉल लगेगी. अरे 5.2 कैसे, उसे ज्यादा तो रन. तीसरी बॉल नहीं आई है अभी तक. खैर, व्हाट अ शॉट, व्हाट अ शॉट. There we go. Almost took his head off. What do you guys think? Yeah, come on. Sakshi, send them a message.
baby overs करवा रहे हैं यहाँ पे ऐसा लग रहा है. Women's IPL coming, knocking on the door. The two girls here, one with the bowling, one with the batting. Ah, there you go. ये I told you so. खैर, baby overs हो रहे हैं मुझे लग रहा है. अच्छा छः नहीं छः over हो गया. बिल्कुल. चलिए अब घातक ready हैं. Let actually same thing huh? See. Okay. Oh, this is going for six. Okay, good one. Oh, they're not running. Now they're saying Shakshi is a better batsman. Look at that. मुझे लग रहा है कि लॉल्स जो हैं वो घातक को नहीं झेलना चाहते बॉलिंग में इसलिए वो रन नहीं ले रहे थे अभी. Now full confidence in Shakshi the batter. Sure yeah, sure. डबल ले सकते तो है, भाग तीन तो है, तीन है, तीन है. वैसे तीन हो सकते हैं, बिल्कुल हो सकते हैं. तीन तीन रन के लिए भागे जरूर है. Well done, well done, Shakshi. हमारे अंपायर ने फील्डिंग कर ली अभी. Lols, Lols on 19 of 13. Shakshi is already on to four. चलिए. She's already played a top knock. He scored more than Ketan, यार. Oh. Shakshi, you scored more than Ketan today. Oh, this was a close call. This would have been the close call. Jar. Oh, एक और. No. हाँ, गले मिल लीजिए आप. Lols और अंकित एक दूसरे के गले चढ़ गए थे अभी. खैर. अब देखते हैं ये गेंद कैसी जाती है. मुझे लगता है इस गेंद पे कहानी खत्म हो सकती है. उधर भी मुझे लग रहा है इसी गेंद पे कहानी खत्म हो सकती है. ओके. वेल प्लेड. नहीं कुछ नहीं. ओ साक्षी से लगे. साक्षी फील्ड कर रही है आपको नहीं उठाना. साक्षी रॉन्ग टीम है. रॉन्ग टीम इसीलिए हार रहे हैं. खैर अब देखते हैं अगली गेंद कैसी आती है. सीधा विकेट के लिए करिए. ये कैच हो सकता है. ये कैच नहीं हुआ. Six. Just over Ketan's head. यहाँ कहानी का आखिरी फुल स्टॉप हो सकता था लेकिन ये कहानी अभी आगे चलेगी. लास्ट बॉल ये हवा में उछाली अगेन. भागो. सिक्योरिटी कैच. सिक्योरिटी भी रेड टीम पे है यार. हर कोई. सुपर्ब. Great catch. इस समय सॉलिड क्राउड जाया के पास अगला ओवर जो जाया था. जाया वर्सेस साक्षी. अरे यार गिव इट टू हर. शी इज ऑन अ हैट्रिक. हैट्रिक चांस है जाया का. जाया का इस समय हैट्रिक चांस है. जाया का हैट्रिक चांस है. देखते हैं कैसे बन सकता है. जाया वर्सेस जाया. हैट्रिक. जाया वर्सेस साक्षी. जाया का हैट्रिक चांस है. कम Let's see if this becomes a hat-trick. Last की दो गेंदे पिछले ओवर की जो इनकी थी उन पे दोनों पे विकेट आई थी. और अब ये क्या तीसरी बॉल पे अगली विकेट ले सकती हैं. प्रेशर जाया के ऊपर भी है. इंपॉर्टेंट है. ऑन अ हैट्रिक. बहुत इंपॉर्टेंट है. टू विकेट्स इन टू बॉल्स. जाया वर्सेस साक्षी. वुमेन्स आईपीएल ऑलरेडी बिगिंस राइट हियर. बैट बदल रही है क्या. अच्छा नहीं स्ट्रेटजी है. मैं बस टुक कर दूंगी. भाग लियो. ऐसा होता हमारे स्कूल में करते थे अगर ऐसे रनर रखा होता. ऑलराइट ऑन अ हैट्रिक. ये देखते हैं कैसा हो सकता है. This is Red Bull game on Women's IPL begins right here. Here we go. Hat-trick ball. Oh. This is a statement, bro. Dead ball. Still on a hat-trick. Still on a hat-trick. मुझे लगा ये statement है साक्षी की तरफ से. अजय सर, solid. Nice one. Solid. अभी भी hat-trick. What an umpire. Guys, one like for our umpires doing brilliant work. Subscribe for our umpires, guys. Subscribe for them. On a hat-trick. Let's say, Zaya, with this ball, will this be the third wicket for us? It's a really good wicket. Oh, well played, Shakshi. Ye statement hai. Well played. No hat-trick, but can she get three wickets? Okay. Give it a bit more. Zaya, give it a bit more. Come on. Hurl it. Proper. Yeah, that's the one. This would have been the close. Close. Shakshi, smash it. Smash it. Ugly gend. Zaya ki taraf se aate hui. Do gende ho chuki hain. Aur ye teesri gend is over ki. Ye thoda sa wide ho chuki hai. Thodi zyada wide ho chuki hai. No worries, Zaya, come on. अभी भी ये गेंद वापस डाली जाएगी. अंपायर का इशारा वाइड के लिए. साक्षी सेंड इट फॉर सिक्स. फिर से ये गेंद डाली जाएगी. आप देखिए सही हो सकता था लेकिन नहीं. एक और वाइड जाती हुई. मैं बोलूंगा इनको विकेट की दूसरी तरफ से करवाना चाहिए.
जाए अगर आप विकेट की दूसरी तरफ आ जाएं तो शायद अजय हाँ हाँ नहीं नहीं Venom is doing right thing. तरफ से हो जाए तो नहीं, नहीं, Venom stay outside. हाँ, stand there only. ये सही हो सकता है. Just aim for Venom. Aim for Venom. Shakshi, you aim Venom आपकी विकेट है. Venom आपकी विकेट है. Venom के मारी है. Shakshi, you aim for the stands. Shot, shot. दो, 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 दो. नहीं, नहीं, नहीं. Run out chance. Oh, रचित इस समय किसी और को भी out करवा देते. वो ही बाकी है उनका. Play it, play it, Shakshi. You might be the not out batter. Lols pe bhar. 62 ban chuke hain abhi bhi. Har gend pe kafi run chahiye agar ek acche mukam par ant karna hai. Bhag, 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 bhag. Ye behtareen hai. Bhag, bhag, bhag. Lekin bhagna padega. Bhagna padega. Bhagna padega aapko. Teen, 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 teen. Char, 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 char. Bhago, bhago. Chhe, chhe, chhe. मुझे लगता है वो गेंद पकड़ने के और कोई उनसे भागो लग गया मुझे लगा घातक गेंद पकड़ने के और कोई अरे नाइस वन भागो ओवरथ्रोस व्हाट अ थ्रो यार मुझे लगा घातक गेंद पकड़ने के और कोई उनसे फोटो खींचने लग गया घातक व्हाट अ थ्रो नाइस वन डायरेक्टली विकेट पे था डायरेक्टेड फ्रॉम द स्टैंड्स ऑडियंस से डायरेक्टेड आई है बड़ी बात होती है खैर सच टैलेंट यार सच टैलेंट टुडे वाओ अरे कमी ही नहीं है अंपायर जाया का ओवर अभी भी चलता हुआ समाप्त नहीं हुआ है छे छे पे छे मुझे अरे नेल्सन वी हैव टू स्टैंड ऑन वन लेग वी हैव टू स्टैंड ऑन वन लेग नेल्सन है ऐसा क्या हाँ 66 फॉर 6 66 फॉर 6 वी स्टैंड ऑन वन लेग डिकी बर्ड वुड हैव स्टूड ऑन वन लेग स्टैंड ऑन वन लेग स्टैंड ऑन वन लेग 66 फॉर 6 आइए देखते हैं इस गेंद पे क्या होगा क्या होगा बाउंड्री बाउंड्री लॉल्स जागे हैं थोड़ा लेट Great shot, Lols. Great shot. That's another much needed six. 72 for six. Behtareen. Is there an outside chance? Kamal hai, kamal hai, kamal hai. Is there an outside chance? Ek. Ek gend aur. Lols is playing a top innings, yaar. 37 of 18. 37. Lekin agar Lols bahar chale gaye, 40 ke baad aapko retire hona padta hai. Nahi, nahi, nahi. Wo retire nahi hote hain. Six more, six more, six Ek more. Ek aur. Six more. Ek aur. Nahi, nahi, keep going, Lols. No retirement. You're the last wicket. हाँ या एग्जैक्टली आप लास्ट विकेट नॉट रिटायर कीप गोइंग कीप गोइंग सकते हैं आप अरे कोई ना ना लॉल्स को दो ओवर बाकी है प्लस लेकिन लॉल्स को टिके रहने के लिए साक्षी को आउट नहीं होना एक सिंगल देना पड़ेगा या जो जरूरी है 78 पे 6 इस समय हालांकि ओवर बचे हैं दो तो दो ओवर में दे नीड नामुमकिन नहीं है लेकिन इम्पॉसिबल अरे यू आर टॉकिंग अबाउट मैथमेटिक्स ना जस्ट कैलकुलेट ना प्लीज 135 कहां था 135 माइनस 78 अभी बताता हूं हां हां कम कम Let's get that calculator out. थोड़ा स्लो है 57. दो बॉल लाइक दोनों ओवर्स में अगर जाता है तो मैजिक स्प्रे वो तो मैजिक स्प्रे शोल्डर पे चाहिए मैजिक स्प्रे हाँ मैजिक स्प्रे ये 57 रन Come on guys, two overs to go. कैसे बनेंगे साक्षी come on, two overs to go. 57 to get. कर सकते हैं यार साक्षी को एक सिंगल देना है उसके बाद लॉल्स को बाउंड्रीज निकालनी पड़ेंगी हां अब इनको साक्षी नीड्स टू डू दैट 12 में कितना चाहिए ये राका क्या सिखा रहे हैं हां सी साक्षी वाज प्लेइंग फॉर देयर टीम व्हेन शी वाज फील्डिंग द बॉल सो राका सिंह चलो आई विल आल्सो प्ले फॉर द अदर टीम राका एनीवेज डन इनफ ना कैच लिया रन मारा राका मेरे ख्याल से राका प्लेयर ऑफ द मैच बन सकते हैं वो कैच बेहतरीन था राका बोल रहे कि मैं लेफ्ट भी बैटिंग कर सकते हैं हां Shakshi, just tell him you already scored enough runs. Yeah, you know what to do. Shakshi, opponent से बात नहीं करते होते. हाँ हाँ. खैर, अब ये दो ओवर बहुत चीजें बदल सकते हैं. देखिए, बहुत सारी चीजें बदल सकते हैं. अब देखना ये है कि वो कैसे मिलेंगे ये दो ओवर. So two overs 57, guys. Let's get back on the field. Two overs 57 to get. 78 for six. Two overs to go. Ocean. At least we got a good match out of it. Yes, we definitely. तो we team Red के पास no doubt chance जा रहा है, काफी ज़्यादा है. But एक time के लिए देखिए खत्म हो रहा था. अभी भी 12 गेंदों में एक विकेट मतलब कहानी खत्म. साक्षी is clinging on to that bat as if it's her life belongs in that bat. मुझे पता नहीं क्यों लग रहा है आखिरी out hit विकेट होगा. मत बोल, मत बोल. खैर, देखते हैं क्या होता है. Shakshi has more runs than Ketan. You want to just remind everyone again? Or?
You do it. Mera dost hai. Okay, theek hai. Chalo main matlab main. I won't do it. I won't do it. I'll be good to you. I'll be good to you and your friends. Okay. Your friends are my friends. Are nice. Chhod. Do you have any enemies here? Nahi nahi. Will be my enemies. Nahi nahi. Nahi nahi. Khair. Ab ye over. 78 for 6. Sakshi on strike. 57 to get from 2 overs. Sai Kumar ka over aata hua. He looks confident, yaar. Body language looks confident. Sai Kumar, show us some of that Hyderabad cricket skill. Another man who's come through the MEO program. Yes. Yeah. Two guys here. Exactly. We saw Ujjwal do a great job. Yes. देखते हैं बातें चीतें थोड़ी बहुत चल रही हैं लेकिन अब देखते हैं कि क्या होता है इस खेल में तैयार हैं खिलाड़ी फील्डिंग अप स्मैश इट क्लोज फील्ड हो चुका है ऑलरेडी स्मैश इट स्मैश इट स्मैश इट या सिंगल सिंगल की मांग हो सकती है दो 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 स्ट्राइक चाहिए तीन तीन स्ट्राइक रूल्स को चाहिए तीन तीन चाहिए होंगे इजी थ्री इजी थ्री बस शाबाश शाबाश ये साक्षी सॉलिड एफिशिएंट है ये सॉलिड साक्षी ये एफिशिएंट शॉट बॉलिंग शी जस्ट थोड़ा सा तू ये साइड का मैं इधर रुकता स्मैशेस इट ये एफिशिएंट है लेकिन अब लॉल्स को जवाब देना पड़ेगा साय कुमार के विपरीत लॉल्स अंपायर सेइंग बाउंड्रीज चाहिए ये 43 राइट नाउ लॉल्स कैन वेल इज लास्ट प्लेयर्स हैं ही कैन गो फॉर अ 50 एज़ वेल We can see that 50 happening. 81. अरे red team have done some 54 runs अभी भी बनाने हैं. Red team I think have forgotten. तूने भी और नहीं डाला? डाल दे. हाँ. So I guess Sai Kumar is already bowled. So they wanted Jonathan has to bowl. You can only bowl five balls. Two bowlers. नहीं, only two bowlers can bowl two overs. But now they need. तो पांच ball. Yeah. ठीक है. Sir चलेगा sir. पांच ball डालेंगे. पांच बॉल डालेंगे जॉनथन विल जस्ट बॉल फाइव बॉल्स वी मेक अप द रूल्स एज वी गो एज वेल यस ये हमारा गली क्रिकेट ही है इनोवेट इनोवेट ये इंप्रोवाइज सबको के को डालना है ना कंपलसरी वी गिव इट विंग्स जॉनी ने डाले नहीं था यस वी डू बट नाउ लेट्स सी इफ जॉनथन कैन टेक दिस वन फॉर हिमसेल्फ और इज इट गोइंग टू बी लॉल्स ये दोनों गॉड लाइक के सितारे अब देखते हैं गेंदबाजी ज्यादा खतरनाक या फिर बल्लेबाजी में चार चांद ये साइड ऑलराइट फाइव बॉल्स कम फ्रॉम जॉनथन ओए जॉनी इसको ले ले लेट्स सी फाइव बॉल्स ए जॉनी ड्रॉप सिक्स ओके सिक्स ऑलराइट खत्म कर दे बट देन व्हाई साक्षी नॉट ऑन स्ट्राइक सर यहां पे रन हटा दिए गए हैं नो बट साक्षी नॉट ऑन स्ट्राइक ओके नो वरीज जो भी है खैर दो अच्छे रन आते हुए वेल डन अरे एक आएगा ओवरथ्रो जरूर आएगा एक और चाहिए होगा इनको एक और चार रन ये शॉट भागा अरे यार चांस है यार जीतने का जॉनथन की मांग थी शॉर्ट रन की मेरे ख्याल से आई थिंक इज कोलैप्सिंग समवन गिव हिम अ रेड बॉल गिव हिम अ रेड बॉल ओह कम ऑन कम ऑन दिस इज व्हाट इट टेक्स अरे गिव हिम अ रेड बॉल दिस इज फॉर टीम ब्लू कम ऑन लॉल्स डिग डीप एवरीथिंग नीडेड कम ऑन लॉल्स डिग डीप Shot. Oh, boundary. Oh, this is insane. Boundary. 50. This is insane. 50 for Lols. Lols, bat up, yaar. Bat up, bat up. 47 hua abhi to. Chalega. Hamari taraf se 50 hai. Oh, ab tak nahi hua? Nahi, abhi nahi hua. Okay, you have one more. You need one more boundary, Lols. Sorry. 47 hone wale hai mere khayal se. 43 pe 4, 47 ho jayenge. Kaise? Out. Pehle 43. Hey, 50. Arre, 50 ho gaya. Bilkul, sorry. Ha. Nonsense. Oh, bago, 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 and no ball, and it's a no ball. No ball, bago. Hey, bago, bago. Six nahi hai, bago. It's a no ball as well, kya? Achha nahi. Abey, oye. He umpired it that. Six nahi tha ye. Bhag rahe kya? Bhage kyun nahi? Nahi, six nahi hai. Kya hua, sir? Udhar gaya ball. Kya hua, sir? Okay, six hai. Koi hame bhi batao, yaar. Umpire ko gussa aa gaya. Wo bolte hai, main bat ball lekar aa raha hu. Nahi, usko meeting hai 5:30 baje ka. टाउन में डेट हाँ डेट डेट पे जा रहे हैं अंपायर नहीं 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 वाइफ से मिल रहे अरे तो वाइफ के साथ भी तो आदमी डेट पे जा सकता है हाँ जा सकते हैं एक खत्म कर भाई इसको आउट कर दे अच्छा रिश्ता होगा उनका हाँ हाँ क्या सर नो प्रॉब्लम सर नो प्रॉब्लम सर नो एंग्री क्या हुआ क्या ये तो बताइए छह था सिक्स सिक्स ठीक है बिल्कुल लॉल्स के पास मतलब हो चुके हैं 57 रन जॉनथन प्रेशर यार हाँ सर डिस्कशन डिस्कशन
बाउंस डालना सर, 5:30 बजे का मीटिंग है सर। हाँ क्या खाना है सर? अरे आप बताइए, हम मंगा लेंगे जो खाना है सर। हम मंगाएंगे सर, डरो मत। हम खिलाएंगे, क्या खाना है बताइए। डेट नाइट इधर ही है। कौन सी डिश? हाँ हम पास्ता, पास्ता बोल रहे हैं। अच्छा, अरे विकेट विकेट विकेट, गॉड, गेम ओवर। इट इज द रेड टीम दैट विंस इट। रेड बॉल एमईओ क्रिकेट इनविटेशनल गोज टू द रेड टीम। अंकित पत, वेनम एंड द रेड टीम हैव डन द जॉब। व्हाट अ मेमोरेबल डे, and it has been sealed with that catch to the red team. Nicely played by Lawls, but it was just not enough. Team Red, aapki is baar ki vijeta bante hui, is samay ki vijeta bante hui, har khiladi khush rahega. Ankit Venam Pant wahan par, Zion low wickets li, wahin par Rishabh ki baat kare, Raka zone unki taraf se behtareen pradarshan, ghatak behtareen pradarshan karte hue, Jonathan ki ballebazi thi, K18 ki taraf se fielding lajawab, gunshot coming up on top. And obviously, Sai Kumar doing brilliant. This is the red team, ladies and boys and girls. Everyone's happy from their side because they did the impossible right now. Good stuff, guys. Really good stuff. I think a big mention to Zaya as well. 2 wickets in her first over. No one expected that. Actually, I expected that. Predictable. Ek kari thi, lekin do hai. Ek to highlights mein dikh jayega. Come, might as well watch it all over again. It exactly. is worth watching. It's been a really, really, really special day. Gaming meets cricket. Red team winning. Let's just take you through all the highlights because this innings belonged to the red team. Ketan bowling in that first over. We thought the blue team had a chance because he got going. Then captain versus captain. Definitely. This is where the game came alive because we had on one side Venom. On the other side, obviously Ujjwal. What a catch that was from Jonathan. Gave the match to the red team early. Techno had to go. He did have to go. उसके बाद हरनित की बारी आई थी, उन्होंने अच्छे खासी गेंद कराने की कोशिश करी, लेकिन ये कैच जो आया था केतन की तरफ से, ये लाजवाब था, ये काबिले तारीफ था, इसकी जितनी तारीफ करी जाए कम रहेगी। उसके बाद यहाँ पे जैसे कि हमने बात करी, I feel for Fatu यार, because that was a good shot. He didn't expect it, hit the roof, came back down. फिर first ball 6 from Ujjwal. To be honest, team blue ने गलतियां जरूर करी, उनकी गलतियां थी वो एक्स्ट्रा रन देना, जो कि obviously पिछले जब वो exactly वहाँ पर ड्रॉप कैचेस में भी सिंगल्स निकले हैं, डबल्स निकले। अदरवाइज सोचिए ना, 92 तक तो ये लोग भी गए, विच वाज अ प्रीटी गुड स्कोर। जब 22 पे 2 था, आप 2 विकेट्स खो चुके थे, सब कर चुके थे। लॉल्स आए, मुझे लगता है लॉल्स को इनको पहले भेजना चाहिए था, वो एक रिस्पेक्टेबल स्टार्ट करते एंड देन बाकी प्लेयर्स उस पर कैपिटलाइज करते, दैट वुड हैव बीन अ बेटर थिंग। या 100% एग्री, एंड आई थिंक Ujjwal डिड अ ग्रेट जॉब एज वेल। देन सेफ हैंड्स ऑफ Raka येट अगेन। They were superb on the field. They are absolutely superb. Look at this. He Mad. Did not find anyone except for Raka in the perfect place. And I think overall, then it came down to, guess who? Rachit. Oh, Rachit. Ye dekhe, puri jagah chhodke. He was trying to do something, but I just don't know. This was the over, yaar. For me, this was the over of the day. First wicket first came ball, after exactly, yeah. that first ball because... Two opportunities for them. This was a good shot from Lawls. But after and this is where the carnage began. The Zaya carnage. Oh yeah, insane. Raka. Oh yeah, Raka. Raka's fielding was insane. His batting was insane. I'm pretty sure he will be the man of the match. He should be the man of the match. But then this one. Come on. The tallest man on the field grabs it. Ankit Venom Pant. 2 wickets in the over. What a memorable outing for the girls, yeah. Sakshi on one side with the bat, yeah. Zaya on the other side with the ball. Women's IPL case se pehle, they've impressed. And then iske baad the Lawls, he knew what he had to do. He knew team was in danger. Although wo chase nahi kar paaye, but still went down to a respectable score, 92 ka. And amazing stuff to be honest by each and everyone that was just playing on all the sides. I'm pretty sure they enjoyed it for themselves. This enjoyment. टीम रेड मुझे लगता है बाद में आफ्टर पार्टी में तो हर कोई एक साथ ही एंजॉय करेगा विद रिस्पेक्ट टू द गेम, बट दिस एंजॉयमेंट डेफिनेटली केम ऑल टुगेदर फ्रॉम देयर साइड एंड एवरीवन गॉट टू गेट अ प्रीटी गुड पार्ट ऑफ इट। लेकिन पता है, यू नो एट द एंड दिस ओवर ना, आई थॉट दे एक्चुअली हैड अ चांस, देन लास्ट में ये रूफ पे मार के ऑब्वियसली ड्रॉप्ड इन द हैंड्स, अ नाइस सेफ कैच टू फिनिश। आई थिंक दैट इज द राइट वे टू गो बिकॉज़ दे हेल्ड ऑन टू एवरी सिंगल कैच दे वांटेड। आदर्श, यू गॉट सम विनर्स विद यू, who do you have? Yeah, let's take it downstairs to Adarsh. Okay, so I have Kamaljeet ji and Hastar ji. Hello. Are hello. Jeet okay, so aapne jo predictions kiye the wo to thoda sahi ho gaya na?
मतलब यस काइंड ऑफ यस बट aren't you disappointed कि यार ब्लू थोड़ा और परफॉर्म कर सकती थी थोड़ा और रन डेफिनेटली ब्लू टीम थोड़ा और ज़्यादा परफॉर्म कर सकती थी बट आई वॉज सपोर्टिंग टीम रेड फ्रॉम द स्टार्ट यस मैंने बताया नहीं किसी को बट दिल से टीम रेड फॉर दिस एंड हस्तर डू यू थिंक फील्डिंग थोड़ा और अच्छा करते तो यू नो रन्स का मार्जिन उतना वो 130 के ऊपर नहीं जाता एंड यू नो द चेज कुड हैव बीन फेयर मैं उसी पॉइंट पे आने वाला था कि यू सेड ना कि ब्लू टीम थोड़ा और अच्छा परफॉर्म कर सकती थी तो आई वाज सेइंग कि बैटिंग दे ऑलरेडी डिड गुड आई मीन लॉल्स वाज द फर्स्ट प्लेयर टू स्कोर 50 रन्स बट फील्डिंग साइड में डेफिनेटली अगर वो लोग रन्स बचाते तो हो सकता था लॉल्स जो है टीम को विन तक पहुँचा सकता था दैट इज देयर एंड मैं ये पूछना चाहूँगा आपके हिसाब से लाइक Who was the game changer for the red team? Like Frankly, in terms of batting and then bowling. Hands down, bowling mein Zaya. Unexpected, she was on hat trick. Yep. And uske do catch and of course yahan pe jo fielding ho rahi thi Ketan aur Raka ne milke jo sambhala hai bahar. Yes. It was incredible. Batting mein everybody performed really well. Yes, Un log ka koi wicket gaya hi nahi actually. Yep. Jo bhi khela acha khel ke gaya starting from Johnny Ghatak. Ha sabne apna contribution bahut acha diya. Yeah, that is amazing. Harsar main aapse ye puchna chahunga so blue team mein brahmand mein gaye T-Bone ji. So did you anticipate ki aisa kuch ho sakta hai ya you had better expectations from him? I mean T-Bone se टीवॉन से मुझे वैलोरेंट में भी एक्सपेक्टेशंस कम ही रही है तो क्रिकेट में क्या लगा बट कोई नहीं आई हैव अ फ्यू इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस फॉर यू ऑल आई एम प्रीटी श्योर आप लोग बहुत गहराई से गेम को देख रहे थे तो लेट मी गेट समथिंग स्ट्रॉन्ग मतलब कुछ ऐसा एक अच्छा सा क्वेश्चन अच्छा चलो मेरे को एक वो क्वेश्चन कितने फोकस से गेम देख रहे थे मैं अभी चेक करने वाला हूं ठीक है वो क्वेश्चन पूछो जो मैंने पढ़ लिया था नहीं मेरे पास एक बढ़िया क्वेश्चन है तो मन के जवाब ओके चलो मैं आप लोग दोनों जन को टीम बनने देता हूं ठीक है तो जब राका बैटिंग कर रहा था तो वो कौन से दो प्लेयर थे जिन्होंने राका का कैच ड्रॉप किया था रचित आई गेस ओके वन राइट सेकंड इज गेम ऑफ लीड नो इट वाज फाटू वी आर क्या यार आप तालमेल नहीं बना रहे ओके चलो साक्षी ने कितने वाइड और कितने सिक्सेस दिए हैं व्हेन शी वाज बॉलिंग डिस्कस कर लो आराम से मैं टाइम दे रहा हूँ ये थोड़ा टफ है पांच सिक्स तो पक्का दिए और अनलिमिटेड वाइड्स दिए इस तरीके से नहीं करना चाहिए एक स्पेसिफिक दो यार आई थिंक फोर वाइड्स फाइव वाइड्स नहीं वो हर एक बॉल के बाद सिक्स दे रही थी उसके बाद वाइड जा रहा था तो कम से कम छह तो है मिनिमम सिक्स नो सो यू आर No. I have four wides. No. It's not like that. She gave four sixes and three wides. Oh my God. Chalo. I'll ask a very simple question. I think ये वाला तो आप लोग आराम से आंसर कर ही लोगे. जनता भी ये guess कर लेगी चैट में कि सबसे ज़्यादा sixes किसने मारे? बताओ. आराम से सोच के बताना. Spam मत कर देना भाई. अभी चालू हो जाएगा वरना चैट में भी. See. आराम से. सोच लो. I think घातक ने मेरे ख्याल से साक्षी के ओवर में चार सिक्स तो मारे थे. नहीं तीन तीन तीन. और या तो जॉनाथन है या लॉल्स है या तो जॉनाथन है या लॉल्स है हु यू वांट टू गो विद जॉनाथन और लॉल्स दोनों ही तुम्हारी टीम के हैं दोनों अपने घर की खेती है लॉल्स काफी टाइम दे दिया लॉल्स यू आर राइट सो जिन लोगों ने भी लॉल्स गेस किया यू गाइस आर राइट थैंक यू एक और इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है गनशॉट ने कितने विकेट्स लिए तीन एक बार में सही भाई ये पूरे फोकस से देख रहे थे ये गॉडलाइक वाले टीम प्लेयर नहीं है भाई एग्रेसिव है बहुत सो आई थिंक कमलजीत वाज वाचिंग द गेम एकदम अच्छे से आई होप यू गाइस एंजॉयड द शो आप लोगों को भी अच्छा लगा होगा इट वाज रियली अमेजिंग एंड काफी कुछ देखने को मिला काफी अच्छे अमेजिंग मोमेंट्स देखने को मिले अब हम लोग चलते हैं सीधा हमारे स्टेज पे ओशन ऑन सोहेल जी की तरफ एंड वी आर ओवर फ्रॉम द फील्ड दिस वॉज नाइस दिस वॉज एक्चुअली रियली नाइस आई मीन क्यू एंड ए का सेशन और ये सब चीज़ें हुई हैं लेकिन मुझे मज़ा तो मुझे लगता है ना पूरे दिन में आया लेकिन आई बिलीव इट्स टाइम टू डू द ऑफिशियल थिंग्स अराउंड हियर या वी विल गेट टू द अवार्ड्स इन जस्ट अ बिट आई मीन आई थिंक वी शुड जस्ट रिमाइंड पीपल व्हाट हैपेंड ना इट्स बीन अ रियली स्पेशल डे वी टेक अ लुक एट व्हाट दैट फर्स्ट इनिंग्स वाज अबाउट सेकंड इनिंग्स वाज अबाउट दीस गाइस डोंट गेट एन अपॉर्चुनिटी टू बी ऑन अ क्रिकेट स्कोर कार्ड वेरी ऑफन एग्जैक्टली सो वी माइट एज़ वेल शो यू गाइस अ नाइस स्कोर कार्ड अ मैच समरी बिकॉज इमेजिन Gamers on a cricket field, that itself was special. With Red Bull, MEO, we've talked about how special this is, but Ocean, for you, had a bit of fun.
To me, this is normal. Commentating on cricket has been fun, but commentating on gamers playing cricket, was really special for me as well. I mean, I believe mere liye ye one step ahead tha. Gamers, cricket, yes, and my friends as well. You know, just watching them just do all these fun things. It was a day out for gamers, basically, aap bol sakte ho. And huge props to Red Bull, just making this happen. Obviously, Sky Sports making this happen. And now, if we just talk about it, I believe the stats are going to be in front of us in some time. But match summary ki baat kar rahe hain. और मैच समरी के अंदर आप देख सकते हैं टीम रेड उनके पास बेहतरीन अंक आए रन्स आए 134 वहीं पर टीम ब्लू 92 for 7. आई थिंक सम रियल स्टैंड आउट परफॉर्मेंसेस. राका आई रिमेंबर रिटायर्ड ऑन 35, ही वाज नॉट आउट. जोनाथन वाज नॉट आउट. राका हैड सम ग्रेट कैचेस एज वेल. उज्जवल विद अ गुड ओवर. जाया वाज अ स्टार विद द बॉल. Really good to watch. Ujjwal with the bat for the blue team scored 6. I think Shakshi scored 5 or 7. I'm not so entirely sure, but she had some good runs under her belt. 5, I believe 5. Ha, Ghatak, 5 or 7. Ghatak at the end was superb with the bat, taking them to 134. But, you know, overall, I thought the catching was top-notch. Yaar. Chalo, we talk about bowling and batting and all that stuff. But the fielding, to take catches like that, that was top-grade catching. That was definitely insane. अब खैर अगर बात करी जाए तो विजेताओं को मैं बोलता हूँ ऑफिशियल कर दिया जाए तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रहेगा. Let's just move on to all the things that are necessary right now. So I would like to invite each and everyone from Team Blue and Team Red. If you guys can listen to me on the stage right now for the final ceremonies. Ladies and gentlemen, boys and girls, this place is yours definitely. I mean, you know. And one captain, that is Team Blue captain Ujjwal. I would want you on the stage as well. Let's get everyone from both the sides. If you guys can just come on. Team Blue, Team Red, join us up on stage. Yeah. Come on. You know, we would love it if you guys are coming up here because now I'm pretty sure we are just so close. Ujjwal sir, aiye, jaldi aiye. Bat chhod ke aap mere marenge nahi to. So we do things a bit differently as usual. And congratulations, the one thing we will do. Congratulations. Once we get everyone on top. Good stuff. Good. Solid. Well NT. Done, guys. You guys NT. Predicted it. You got the win. NT. Superb. Khair. G. Let's do it, man. We're doing things a little bit differently, guys. And in the sportsman spirit, I know you guys actually deep down have a lot of love for each other. Yeah. So, Ujjwal, even though you guys lost, we would like you to please present the winner's trophy. The trophy to the winner. Venom and Ankit. Deserve to karte hain. Deserve to karte hain. Guys, let's get some guys, mics come up on. As well. Come on. Aa jao sab. Let's get in, guys. Aa jaiye. Family photo. The Red Bull family photo. That is what is happening. Is everyone here, yaar? Let's get in. This was insane, guys, to be honest. Like, if we just talk about it. So, yeah. Someone take some photos for thumbnail, please. Everybody's at lens. Yay! Yay! Oh my God! Oh, I got! One more! One more trophy is remaining. One more trophy is remaining for now. थोड़ी देर में. अरे आप रह गए सर. All right. Guys. Well. अच्छा. Queen. अब तो सिर्फ इनकी बातें चलने वाली हैं. लेकिन इन सब चीजों में ना मैं हल्का सा एक बार के लिए जाता हूँ, बिकॉज़ एक और ट्रॉफी है अपने पास. I'm not yet. We're not going to go there yet. But we won't get there yet. Yeah. But what I want is from the losing side, I want to ask you, who do you think is going to be player of the match? Anything? And winning side, who do you guys think is the player of the match? Ketan, gir mat jaiyo bas bhai mere. Thoda peeche. We don't want to lose a game out today. Yeah. That's all. So, oh. Oh my God, trash talking is still going on. Can we just get both the girls up front as well? Come exactly. Yes. Mike each. How much did you enjoy that? Was that your first game of cricket proper? Yeah, proper. I've just played in my society with like kids and all, so this was a first proper match. These weren't kids, na? They were slightly better or no? They were much better. These people are nothing. I was just How do you For me, this was my first ever proper cricket match. I've never played cricket before. So you can go back home and say, I took 2 wickets. Yeah. Four is nice. Easy sport. Nice. That's outstanding. Guys, I think big round of applause. 2 wickets in a single over. That first was insane, ever game to be of cricket. Thank you, guys. That's unbelievable. What did you love most about it?
about the whole match. Yeah, exactly. I love that how there was tension between both the teams. And I think overall, even if like towards the end we were losing, the attitude of the whole team was amazing. The captain did an amazing job. Runner badhiya tha, batting badhiya tha, catcher badhiya tha. And opposite wale bhi fun the. Matlab unke saath compete karke maza aaya. So yeah. Overall, I think it couldn't have been any more better. So awesome. Yeah. Are you ready to step out from the esports world and onto the to the sports world? We'll see. I love it. Just all keeping right. Everyone in suspense. You've got a special award in your hand. I mean, so you guys were discussing one player. Ki koi ho sakta hai. I want to know from the winning team. Who do you think is the player of the match? Raka. See, I'll tell you one simple sa thing. The way you know we do these things quite Raka, differently here. Raka. Raka, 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 Raka. Mere kaano mein there is a different name. Yeah, yeah. Mere kaano mein there is a different name. Raka bhai, chill lo jaake. So there is one person, you know, there have been different games where there has been one MVP, like in all the different games and different sets. So well, Jonathan, player of the match is you. Coming up with 45 and retire hurt with all those and, sixes. And not just that, the catch he took. The catch you took was unreal, man. It was insane, man. Exceptional. Jonathan? another win under your belt. Is this a special award? So I guess, yeah. I have no words. Ek hi bolunga. MVP award! The one thing I want to say though is a big, big shout out. Raka, please. Raka, come on, Raka. Share it's yours, award. It's for you. Come on. Lena, it was exceptional. Humble nahi itna humble nahi banna aap. Like, how was your entire experience? You know, when you started before batting and all, aisa socha tha ki ye performance aayega, like, sachi batana. Nahi, first of all, I want to thank Red Bull and Sky Sports for inviting this amazing event aur mere ko choose karne ke liye. Second of all, Ankit, bhai jisne choose kiya team mein. But Ujwal bhi aur team baki bahut amazing khele, bahut friendly tha, but sporty bhi tha, to maza aaya. And you know, talking about this, I want both the captains as well in front. You know, jaise ki aap log baat kar rahe ho, you guys chose the team, wo video sab logon ne dekha tha Red Bull Game On ke channel pe. So my question is, when you were choosing the team at that particular moment, how confident were you guys on the team ke kaise ki yahi team hai jo ki aapko jitayegi, yahi team hai jo ki aapko top par lekar ke jayegi? Because you got the first chance in uske baad. So I want to know from both of you, how confident were you? मेरे को इतना पता नहीं था कि कौन कौन अपने प्लेयर कैसा कैसा खेल सकते हैं बट अभी मेरे को थोड़ा आइडिया लग चुका है जो मैंने प्लेयर सिलेक्ट करे तो इतना बुरा नहीं खेले बट हमारी एक फील्डिंग की वजह से हम लोग रहे दोनों अच्छा खेले दोनों टीम बट इधर फील्डिंग अच्छी थी लाइक कैचेस जी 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 बिल्कुल 5-6 कैचेस आई बट एक सन का वो था बट ऐसा एक्सक्यूज नहीं देंगे उसकी वजह से ना काफी कैचेस मिस हुई गाइस हु इज द सरप्राइज पिक फॉर यू हु इज द बिगेस्ट सरप्राइज फैक्टर इन टर्म्स ऑफ परफॉर्मेंस लाइक हु रियली ब्लू योर माइंड Like what you Lols. Didn't expect Lols, happen. Definitely. Lols, man, insane. Lols was insane here. And for you? For you? My case, my entire team. When I picked it, I was 100% sure. Him, I would say it was Zaya. That was a very I knew that she's going to play well. She knew. I knew for sure. Practicing quietly on the sides. But guys, anything that you want to say to the gaming world? To like... I want to say one thing. Maybe we should rematch, but... थोड़ा अपनी टीम की फील्डिंग इंप्रूव करो नेक्स्ट सीज़न मैं एक फील्डिंग सेशन रीमैच में भी हारोगे कोई फर्क नहीं पड़ेगा बट यार मजा आया कोई नहीं बहुत मजा आया थैंक्स टू रेड बुल थैंक्स टू यू गाइस फॉर यू नो पुटिंग इन सो मच एनर्जी इन द कमेंट्री बॉक्स आल्सो आई रियली एंजॉयड दैट बिकॉज़ यू नो अ ग्रेट एक्सपीरियंस सो थैंक यू योर विनर्स गाइस अंकित एंड हिज टीम थैंक यू सो वी लव द बैंटर गाइस वी लव्ड इट I think we should have one last word from your buddy as well. You've had a few. Bro, tu out bahut ghatiya, bahut wahiyat tha wo, bahut wahiyat tha. That was Athu. देखो That was Athu. हम लोग की फील्डिंग पता है किस लिए खराब है? बैटिंग में आउट हुआ तू? नहीं नहीं बैटिंग की बात ही नहीं कर रहे देखो फील्डिंग हमारी गड़बड़ थी दो रीजंस की वजह से पहला तो हम वो गली क्रिकेट में बोलते ना संधा ठीक है हम बॉल पकड़ रहे थे देख झूठ नहीं बोल रहा हूँ सब एक्सेप्ट करेंगे सन हरल सामने दिख ही नहीं रही थी भाई मैं क्या ऐसे सो गाइस थैंक यू वेरी मच हमारे फील्डिंग के टाइम पे सन गायब हो गया था ना हमारे फील्डिंग के टाइम पे सन गायब हो गया था ऐसा कुछ नहीं है और सेकंड ये बंदा मन ही मन में हर बार सोच रहा है रचित कैच छोड़ दे हर बार मेरे पीछे ही पड़ा हुआ था इस वजह से यू गाइस हैव बीन अ ग्रेट ऑडियंस थैंक यू वेरी मच ओके गाइस फ्रॉम एवरीवन हियर फ्रॉम रेड बुल फ्रॉम ओशन मायसेल्फ सुहेल फ्रॉम आदर्श फ्रॉम आवर एंटायर क्रू इट्स अ बिग बिग थैंक यू आई थिंक इन आवर कैओटिक लाइव्स वी डिडंट थिंक वी वुड पुट समथिंग सो स्पेशल टुगेदर वी ब्रॉट द गेमिंग वर्ल्ड एंड क्रिकेट टुगेदर We had a brilliant day, and from all of us here, I think it's fair to say on three, I think game on is the call yeah. as we finish this day. 3, 2, 1, game on! Thank you, guys. Bye.
Thanks, guys. Thanks.